2018, which is an IOS standard, International Organization of Standardization from Geneva. And this standard has recently been revised to 2018 from the 2005 version. This particular standard has been taken as the most widely acceptable and accepted standard because of its openness and its nature of adaptability to various situations and various points of location in a food chain, right? And with the standards of the technical specifications that are covered under this particular standard, it has been very easy for the industries across the globe to accept it as their auditable standard. So it's good that you are starting your session, all your sessions with the standard from the IOS. The others are from the GFSI, which are very strict and stringent standards. And this one you'll find mostly implemented and certificated in the industries that you join. So it'll be great to begin with our session with ISO 20000-2018, its implementation, application, and the auditable requirements. And a little brief about myself on how I am capable of running the session for you today. As you all must have seen, my name is Sumit Saxena. I'm basically a BTech honors in food technology itself, and have spent close to 15 years in this industry. I have been able to not only manage quality of production or operations for food businesses, but also I have been exposed to auditing, training, and implementation support for all the segments of the food industry, whether it is catering, manufacturing, retail, warehousing, importing, exporting, or trading across the globe and around 10 countries across the 4 continents. I have been awarded twice and nominated once for implementation of food safety and the quality of training deliveries. I have audited close to 3.5 lakh man hours of food safety and facility hygiene training sessions, and approximately 1,100 audits I have conducted so far. I have been certified as a lead auditor by 3 international standards, and also application and implementation of standards and the Chartered Institute of Environmental Health in the UK and the British Institute of Cleaning Sciences in the UK. So that's a little brief. I'll not go into detail for this. But before we begin, I understand that I'm getting a little feedback on the voice not being audible to all of you. I think we are 35 of us, and I've got this feedback from 2 of you. So I think we have 41 here. All right, so. I believe that's all I can do. Let's try. Does it sound any better to all of you? You can put your comments in the chat box. Does it sound any better to all of you? And especially those who are not able to understand very well. Okay, I'll assume yes. All right, so my only request to all of you would be to please consider it at the session and keep yourself muted. If in case you ask the question and we are able to answer within the session, you can raise your hands. There's an icon which you'll see against your name in the participants panel, where you can click on the session, click on the icon of raising hands, and then you can lower your hand by clicking it again after you have asked the question. So to be able to ask the question, I'll put you
unmute mode. So kindly do not unmute yourselves. We'll do that. And post the session, the segment is over, we will automatically break you to you know, ask your questions, whatever they are. So with that, I think we are good to begin our session today. These sessions are broken down, as you know, and we will be taking up topic-wise sessions. And the first session for you will be the Communication and Food Safety Management System Standards. All right. And under this major clause of communication, what we cover is the sub-clauses are the organizational communication and the types of communication, what is included in it, and how do we perform this. All right. So I'm assuming that all our participants have undergone an industrial training. If you can just raise your hands to say, yes, you have undergone a training. You can just raise your hands if you have undergone an industrial training or internship in any food company. And before we begin, yes, all right, good. So before we begin, I believe all of you understand the concept of food chain and the various businesses that come under food chain. We start from the primary production. So over here, when we talk about any international standard, it may include farming. So there is a difference between the regulatory requirements of a country. All right. So the law of the land for India is FSSAI. And according to FSSAI, since farming is a part of a ministry, it is still not covered under the scope of FSSAI. All right. We talk about the scope of FSSAI post farming, that is a primary production or transportation or logistics or warehousing. All right. So that's where the food chain in India begins under FSSAI. But in any food safety standard, it is international benchmarking and acceptability. So it may start from farming as well. So when we talk about food chain, it starts from the farming, primary production, logistics, warehousing, then further pre-processing, processing, packaging. Again, transportation, and after transportation, there is a complete concept of distribution. So what happens, you may find that there are two kinds of business entities. Okay, do tarah se businesses exist karte hain global market. Ab hum usko teen categories mein divide karte hain. So first is business to consumer. Jab jisko hum B2C bolte hain, jahan pe कोई भी बिजनेस है, फूड बिजनेस है, जब उनका प्रोडक्ट डायरेक्टली कंज्यूमर के पास पहुंचता है, यहाँ पे आता है कस्टमर और कंज्यूमर के बीच में भी डिफरेंस समझना पड़ेगा. कस्टमर का मतलब होता है वो जो एंटिटी या ऑर्गेनाइजेशन या बॉडी जो एक फूड बिजनेस से प्रोडक्ट परचेज कर रहे हैं. ओके, नाउ व्हेन आई परचेज अ प्रोडक्ट, I may want to consume it or I may want to further utilize it to manufacture. अगर मैं कहीं से गेहूं खरीद रहा हूं, तो मैं गेहूं खाऊंगा नहीं, ना मैं खिलाऊंगा. Alright? So when I'm buying wheat grain or I'm buying any grain or pulse or a raw vegetable which cannot be eaten raw, I will certainly buy it. So I'm a customer. Okay? Now, when I further utilize it, utilization का मतलब क्या है यहाँ पे? या तो मैं उसको milling करके खुद अपने आटा बना के बेचूंगा, तो मेरा आटा खरीदने वाला consumer हो. या मेरा आटा, for an example, I have rice grains, right? So what will happen? The person who is buying rice grain from me, they will be my customer. Now, if that person is selling a packet of rice to consumers, then the entity becomes B2C. Okay. Now, if in case that rice is being sold to another manufacturer who is using that rice grain or broken rice for, let's say, beer or kurkure or any other snack where rice flour is used or mashed rice is used, then again it becomes a B2C, B2B. Right, so it is called as business to business and business to consume. All right, I hope this part is clear to all of you. So if you look at the food chain,
This is how it will be placed, and this is very important for you to understand before you begin any concept of food safety management system. In this, various locations, as I've already told you, transportation is also a very important part of the food supply chain. All right, and very recently, I must share with you that FSSAI has made it mandatory for all the transport vehicles carrying food and beverage to keep those vehicle and transport conveyances as dedicatedly for only. Yes. I have not moved the slide yet. I'm just giving the introduction right now. So these will have to follow a certain particular guidelines. All right. And all these transport owners will have to be certified under the FSSAI licensing or registration. All right. Then you come to distribution. Distribution is not as simple as you may think. Distribution will further understand the requirement of what I just told you, a B2B or a B2C concept. And then depending on that, it will choose the mode of distribution. Like, aapne pehle ke depo mein ya warehousing ke liye aapne finished product ka, then wahan se aapne retail outlets mein bhecha, jaise ki Maggi ya Parle biscuits ya juices jo aapko shops pe milte hain. Or else you are contracting with another display, mega organization like Walmart or Spencer's or more, etc. All right. So this is the second kind of distribution. Or else there is a new concept of e-commerce where you can directly purchase from an internet site. All right. So these also become the e-commerce companies and the company which decides to put their product on the internet for people to look at them and purchase are also covered under the e-commerce licensing. Having understood all this, let us see what the FSSAI talks about. What FSMS talks about the communication. All right. Now, when you begin with communication and try to understand communication, the first thing that comes to play a role is management commitment. All right. So if you must have been a part of any company, any organization in your internships, the first thing that you must have seen or felt is the strength or the power or the potential of the management commitment. What is the management commitment basically? It is the concept of the significant thrust that a management mein kaun kaun aata hai, owners and directors, and then the people who are responsible for managing the business and communicating further to the lower levels of operations in any business. All right. So ye cheez sabse important hoti hai ki kis tarah ka culture or nature ek management, ek leadership build kar pate hain apne businesses ke andar, apne companies ke andar, ताकि जो सुपरवाइजर्स हैं या जो वर्कर्स हैं या जो एम्प्लॉयज हैं, इनको दे अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस एंड सिग्निफिकेंस ऑफ फूड सेफ्टी. और फूड सेफ्टी एकमात्र डिपार्टमेंट या एक एक्शन बन के ना रह जाए. इट इज इम्बाइब्ड इन द ऑपरेशंस. इफ आई एम इन अ डेयरी इंडस्ट्री, देन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट माई वर्कर्स अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस of this milk being consumed by children as well, right? Children and pregnant women or lactating mothers, you know, these are a sensitive population. There are adults and there are senior citizens who will consume their medicines with milk. So this is every organization, business person is also a consumer, all right? So jitna zyada ye nature, this culture of food safety will percolate down to the business and the entity, entire entity, utna zyada aapka food safety system strong hoga. All right. So the first thing that the standards talk about is the management commitment. And what exactly management commitment includes in its clause is communicating to the organization the importance
of meeting the requirements of this international standard. That is, it talks about the various clauses and subclauses of the international standard, and that the management is committed to implement them. All right. सबसे पहला point यह आता है. When only you are committed to a certain requirement, when you have the vision and the mission, and you are able to take your team along with you and spread the culture within the organization, उसके बिना ये चीज possible नहीं है. ये सिर्फ दस्तावेजों में, ये सिर्फ documentation के अंदर जम के रह जाती है. Okay? So it is very important that the management overrules this and makes it as a culture for the entire organization to follow. All right, and this will become the responsibility of the leadership, of the management in the company, to communicate in the entire organization the requirements of any international standard we're talking about, okay, that you want to implement, the statutory and the regulatory requirements, that is whatever is required by the licensing and registration requisites of the law of the land. Okay, when you say law of the land, it means basically the apex authority that governs food safety, which in your case is the Food Safety and Sanitation Authority of India, FSSAI. All right, so it is a responsibility of the management and the leadership to communicate the requirements of FSSAI down to the employee level. All right, and lastly, talks about communicating to the entire organization the importance of meeting the customer requirements, that is who is going to buy a product. So if in case there is a customer requirement for a particular product, like for an example chips, now for chips, what exactly do you think as a requirement of chips? They should have the particular flavor, they should not be overbound, they should be of a hand palatable size, they should not have an aftertaste, all right, and they should have the right amount of crispness. Okay, I'm just giving an example of potato wafers or chips. All right, so when you are meeting these requirements, then the consumer will be interested to consume. So if you do not meet these requirements, your product is not of the best quality for the consumer to consume. All right. So it is important that the organization's management and leadership is communicating these requirements of the customers down to the supervisory and the employee level. All right. So what basically is the first and foremost requirement is the requirement of the management. Communicate to the organization the importance of meeting the requirements of international standard, of the country law, and the requirement of the customers. Okay, these three things they will communicate to the entire organization. This is the first part of management commitment. All right, the second part of management commitment is the establishment of the food safety policy. Okay, so a food safety policy is a document that defines the management commitment. Okay, in further sessions you will see what exactly the food safety policy includes. Okay, this is basically a statement of commitment. Whenever you go to an industry or you read journals of an industry, you will find this company policy mentioned over there. उस कंपनी पॉलिसी का जो आप एक डॉक्यूमेंट देखते हैं उसका उसका मतलब क्या होता है, ये एक कमिटमेंट लेटर होता है, ये लोगों के ये पब्लिक करते हैं इस डॉक्यूमेंट को, इट्स नॉट अ प्राइवेट डॉक्यूमेंट, इट्स मेड पब्लिक टू पीपल टू अंडरस्टैंड हाउ एंड इन विच वे इज द कंपनी डेडिकेटेड और कमिटेड टू प्रोवाइड सेफ एंड बेस्ट क्वालिटी फूड. राइट, आपका जो रिक्वायरमेंट है इस कंपनी से उसकी तरफ उनका कमिटमेंट होता है, जिसको वो एक स्टेटमेंट में इनवाइट करता है, एंड दिस इज कॉल्ड एज द फूड सेफ्टी पॉलिसी. वी विल डिस अहेड फर्दर. सो व्हाट इज द पार्ट ऑफ मैनेजमेंट कमिटमेंट हियर? इट इज द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ द
management and the leadership to establish that food safety policy across the organization. All right. Then what is more, what is also very important here is to conduct management reviews. Now, management review is also a concept which will come to you a little later in your further sessions. Now, I'll give you an introduction that a review is an activity which includes the members of a team or a members of an organization to review. If you break this word review, it means review. That is something which is already existing. Aap usko dobara se scrutinize karte. आप उस पर सोच विचार करते हो, चर्चा करते हो कि ये कितना वैलिड है, इसमें ये कितना रिलेवेंट है, इसमें क्या चेंजेस करने की जरूरत है, किस सब्जेक्ट में आपने क्या क्या इम्प्रोवाइज किया है, क्या क्या इम्प्रोवाइजेशन की जरूरत है, उस एक्टिविटी को रिव्यू कहा जाता है. राइट. एंड व्हेन दिस एक्टिविटी हैपेंस विद इन द टीम मेंबर्स ऑफ द मैनेजमेंट, देन वी कॉल इट एज अ मैनेजमेंट रिव्यू. Right. So, what does basically management review means? कि आपने एक organization में जो कि ISO 22000-2018 certified होंगे, उसके अंदर आपने implementation कर रखा है, आप certificated हैं, तो certain steps हैं, set of sequential activities हैं कि आप certified होते हैं, and then you conduct your trainings, you perform your actions, you perform your verifications. All right. ये कर करके आपके sequential actions and activities बनते हैं. So after a certain period of time, let's say 6 months, 4 months, 1 year, आपको पूरे management को एक साथ बैठ के, like a board of directors meeting, आपको बैठ के इस चीज पर discussion करना पड़ता है कि how relevant, how valid, and how you know, how is your activity needing an improvement. All right. तो जब हम ये करते हैं, हम इसको बोलते हैं मैनेजमेंट रिव्यू. दिस इज अ कंप्लीट कॉन्सेप्ट व्हिच विल कम टू यू एज अ क्लॉज स्टडी इन योर 7th एंड 8th सेशन. ऑलराइट. सो यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं कि इट इज अ मैनेजमेंट, इट्स अ पार्ट ऑफ मैनेजमेंट कमिटमेंट. इट इज अ बेयर मिनिमम रिक्वायरमेंट ऑफ द मैनेजमेंट एंड द लीडरशिप टू कीप कंडक्टिंग मैनेजमेंट रिव्यूज. ऑलराइट. एंड सबसे इंपॉर्टेंट, when do you actually expect an employee to follow a rule or a regulation? It's important that you provide them resources, right? Aap ek general bhasha mein bhi, log you know, bolchal ki bhasha mein bhi, aap log government ke bare mein, sarkar ke bare mein, ya you know, authorities ke bare mein ek general charcha aap log kya sunte hain? अरे पहले रोड ठीक कराओ, उसके बाद में ट्रांसपोर्टेशन की बात करना, यू नो थिंग्स लाइक दैट, कि आप पहले डॉक्टर्स को पढ़ाइए, डॉक्टर्स बनाइए, फिर हेल्थ केयर की बात कीजिए. सो वी सेल्डम टॉक अबाउट द इक्वेशन ऑफ ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज इन मल्टीफेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ. राइट. सिमिलरली इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट अनलेस एंड अंटिल द एम्प्लॉइज एंड द मैनेजमेंट आर नॉट गिवन the right kind of resources on time, तब तक आपका कोई भी standard का implementation होना possible नहीं है, right? आप ये expect करें आपके management से, being a CEO or a managing director, you know, or operational director, you are expecting your head of quality to maintain the best process parameters for. Can you mute yourself, please? All right. So you can expect this from your management. The management can expect this from the employees and the workers on the line, right? But what is the fact? The fact is that unless and until you do not let them equip with the resources, aap agar unko टाइम पे डॉक्यूमेंट्स, टाइम पे यूनिफॉर्म, टाइम पे पीपीई प्रोवाइड नहीं करेंगे, तो आप पर्सनल हाइजीन कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? आप ही अपने वर्कर से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमेशा पर्सनल हाइजीन मेंटेन करें, प्रॉपरली हैंड वॉश करें और 20 सेकेंड्स हैंड वॉश करें. ऑलराइट. लेकिन अगर आपके हैंड वॉश सेशन पर सोप नहीं है, लिक्विड सोप नहीं है,
हैंड ड्राइंग का मशीन नहीं है, तो वो पर्सनल हाइजीन कैसे मेंटेन करेंगे? इट विल नॉट बी पॉसिबल फॉर यू देन टू मेंटेन पर्सनल हाइजीन। आप उनसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि आपका पूरा एरिया क्लीन रहना चाहिए, लेकिन अगर आपके पास में प्रॉपर वेस्ट मैनेजमेंट टेक्निक नहीं है, वेस्ट मैनेजमेंट का स्केड्यूल नहीं है, आपने उनको वेस्ट बिन्स या क्लीनिंग मटेरियल प्रॉपर नहीं प्रोवाइड किया हुआ है, हाउ कैन यू एक्सपेक्ट देम टू मेंटेन योर एरिया क्लीन? इट इज नॉट पॉसिबल। आपने वेस्ट बिन्स डैमेज पड़े हुए हैं, कवर्स ठीक कराने के लिए नहीं है, इक्विपमेंट डैमेज है, उसमें से डर्टी स्लरी या स्लम्पी वाटर लीक करता है, डिपॉजिट होता है फ्लोरिंग पे, ग्राउंड्स पे, टाइल्स के अंदर, प्लम्बिंग प्रॉपर नहीं है, सैनिटरी कंडीशंस मेंटेन नहीं हो पा रही हैं, फिर आप अपने एम्प्लॉय से ये एक्सपेक्ट करें कि वहां पे फ्लाई भी नहीं आना चाहिए? नो, सो इट इज नॉट अंडर कंट्रोल ऑफ द एम्प्लॉयज, नॉट एवरीथिंग इज अंडर द कंट्रोल ऑफ द एम्प्लॉयज। अगर आप रिसोर्सेज प्रॉपर प्रोवाइड नहीं करवाएंगे तो आप रिजल्ट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। यहाँ पर वॉट इज द पॉइंट ऑफ द मैनेजमेंट कमिटमेंट? दैट यू हैव टू इंश्योर that you are making the resources available for the workers and employees. Okay? और availability के लिए सबसे important points क्या होते हैं? सबसे पहली बात that resource should be adequate. Correct? आप अगर उनको बोलते हैं भाई हमने तो इनको liquid soap provide कराया था, अभी खत्म कर देते हैं. If you are giving 100 ml of soap to 100 workers, then it is going to get finished in just 2 or 3 hours, right? So आपको देखना है adequacy, right? आपने छोटा सा corridor provide करा दिया lockers और changing rooms के लिए, workers के लिए, और आप देखें workers and जितने भी employees और workers होते हैं, अगर उनको changing room use करना होता है, so they will in one shift you have to calculate, right? If in one shift you are having let's say 10 people, तो आपको ये सोच कर रखना है कि वो 10 के 10 आएंगे, हैंड वॉश करेंगे, दे विल रिमूव देयर आउटर क्लोथिंग, कीप देम इन देयर लॉकर्स, एंड देन दे विल गेट द फ्रेश पेयर ऑफ यूनिफॉर्म, चेंज इट, अप्लाई देयर पीपीईज, एंड देन गो फॉर वर्किंग। अगर आप उनको यू नो 2x2 स्क्वायर फीट का प्लेस दे देंगे फॉर देम टू डू एवरीथिंग दैट दे कैन, वहां पर आप पर्सनल हाइजीन, वहां पर आप प्रॉपर ऑपरेशन टाइम, क्रॉस कंटामिनेशन प्रिवेंशन, ये सब कुछ मेंटेन नहीं हो सकता। ऑलराइट, तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? एडिक्वेसी ऑफ रिसोर्सेज, कितने की आवश्यकता है उतना प्रोवाइड करवाना है। फिर आता है कंटेंट। कंटेंट मींस एग्जैक्टली चाहिए क्या आपको? अगर एक फूड बिजनेस के अंदर हैंड वॉशिंग सोल्यूशन प्रोवाइड करवाना है और आप उन्हें कोई भी लोकल मेड दे दें जो कि ना तो एंटी बैक्टीरियल है, ना एंटी या जर्मिसाइडल नहीं है, और सिंपल मतलब खुशबू लाने के लिए है, तो वो तो ना तो हाथ साफ कर पाएगा और ना, और उल्टा वो आपके फूड के अंदर उसका फ्रेग्रेंस भी चला जाएगा। ऑलराइट, सो व्हाट एग्जैक्टली इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द रिसोर्सेज इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। थर्ड थिंग इज द एक्सेसिबिलिटी। कई बार ऐसा होता है, all these things I'm telling you because when you start auditing the standard, then you will need to know all these things, the challenges, all right? So, kai baar aisa hota hai ki jo management hai, jo leadership hai, sabka ek point rehta hai cost saving ka, okay? Which is not a wrong thing at all. Cost ko optimize karna koi galat baat nahi, theek hai? Jahan aapko 2 ml, jahan aapko aisa dispenser milta hai soap dispense karne ka, जिसमें 5 ml से 2 ml का सोप निकलता हो, उसको आप जानते हैं 2 बार भी करेंगे तो 4 ml आएगा। अगर आप एक बार 5 ml करते हैं तो आपका 1 ml एवरी हैंड वॉश में वेस्ट होगा, because that is not required, right? तो ऐसा करना is called as optimization of cost, which is understandable. लेकिन अगर ऐसा हो कि आपका साबुन आप पानी में डाइल्यूट करके ऐड कर रहे हो कि आपको पैसा बचाना है, दीज थिंग्स आर प्रोहिबिटेड, ये आप नहीं कर सकते। Alright, so similarly बहुत चीजें ऐसी होती हैं, like जो wet areas में काम करते हैं किसी भी food industry के अंदर, चाहे वो catering हो, चाहे manufacturing हो, चाहे retail warehouse या transportation हो, they are given those waterproof aprons, they're given caps and masks and gloves, everything, and boots also. ठीक है,
कई बार ऐसा होता है कि ये एक साफ सी अलमारी में रखा जाता है, कभी कोई ऑडिट होगा या विजिट होगा तब हम निकालेंगे। तो एक्सेसिबिलिटी इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि आपके पास में होगा, आपने लिया है, बट क्या वो रिसोर्स वर्कर्स के पास में या ऑपरेशंस के पास में एक्सेसिबल है? नहीं, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि आपने रिसोर्सेज प्रोवाइड करवाए? राइट, इंफॉर्मेशन। तो रिसोर्सेज बहुत तरह की होती है, रिसोर्सेज इज नॉट ओनली टैंजिबल, इट्स ऑल्सो अबाउट ट्रेनिंग। आपने अपने यूनिट के अंदर, फॉर एन एग्जाम्पल, इट इज नॉट अ मल्टीनेशनल कंपनी, ओके, इंडियन कंपनी है, फैमिली रन बिजनेस है, स्टार्टअप है। आपने टेक्निकली इक्विप्ड किसी पर्सन को एज अ क्वालिटी इंचार्ज रिक्रूट कर लिया या नॉमिनेट कर दिया। अब आप उनकी इंफॉर्मेशन नहीं बढ़ा रहे हैं इफ यू नॉट प्रोवाइडिंग देम रिसोर्सेज ऑन FSSAI, FSMS। हाउ आर वी एक्सपेक्टिंग दैट दे नो व्हाट दे हैव टू इम्प्लीमेंट? ऑलराइट, तो ट्रेनिंग्स प्रोवाइड कराना, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराना इज ऑल्सो अ मैटर ऑफ प्रोवाइडिंग रिसोर्सेज। यहाँ पे मैनेजमेंट कमिटमेंट की बात क्या हो रही है? द मैनेजमेंट एंड द लीडरशिप विल बी कमिटेड बाय इंश्योरिंग दैट द इंटायर ऑर्गेनाइजेशन हैज अवेलेबल रिसोर्सेज। ऑलराइट, व्हेन वी टॉक अबाउट अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज, वी आर टॉकिंग अबाउट द एडिक्वेसी, द करेक्टनेस एंड द एक्सेसिबिलिटी टू रिसोर्सेज। ऑलराइट, so what are we talking about here in terms of management commitment? That the management or the leadership to be committed to communicate to the organization the importance of meeting the requirements of the international standard which you're talking about, the statutory and the regulatory requirements, which in your case are the requirements of FSSAI, and the it will mean all the schedules of FSSAI. FSSAI has a schedule of registration and licensing. It has a schedule of prohibition of sales in terms of sensitive products like alcohol, okay, etc. Then it talks about packaging, it talks about labeling and display. These are all different schedules, okay. So all the schedules will be followed. Then talks about the customer requirements, okay. The second point is establishing the food safety policy, okay. जिसको हमने कैसे डिफाइन किया था, स्टेटमेंट ऑफ कमिटमेंट टू फूड सेफ्टी एज पर द कस्टमर रिक्वायरमेंट। देन कंडक्टिंग द मैनेजमेंट रिव्यूज, कीप योरसेल्फ अपडेटेड कंप्लीटली अबाउट द ऑपरेशंस इन द ऑर्गेनाइजेशन एंड व्हाट नीड्स चेंज और मॉडिफिकेशन। देन इंश्योरिंग द अवेलेबिलिटी ऑफ द रिसोर्सेज। ऑलराइट, दिस इज द कंटेंट ऑफ द मैनेजमेंट कमिटमेंट एंड मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी। All right. Now, when you we talked about implementation, when you visit any organization as an auditor, all right, what will be your most important point to look at to cover these points? You will check if these people, if the organization has any schedule for management review meetings. Okay, and in that schedule, you will check ki ek schedule hona zaruri nahi hota hai. क्या वो स्केड्यूल मीट हो रहा है? ऑलराइट, आप मैनेजमेंट कमिटमेंट कैसे चेक करो? ऐसे चेक करोगे ना कि उस मीटिंग के अंदर सबसे पहले तो उन्होंने प्लान कब किया, 2021 की मीटिंग्स को वो कब प्लान कर रहे हैं, 2020 में आइडियली उनको प्लान करना चाहिए। ऑलराइट, फिर वो प्लान कर रहे हैं तीन चार जितनी भी ट्रेनिंग्स मीटिंग्स वो प्लान कर रहे हैं, उसमें से कितनी मीटिंग्स टाइम पर नहीं हो रही। ऑलराइट, एंड जितनी भी मीटिंग्स हो रही हैं उसके अंदर कंपनी के टॉप मैनेजमेंट पीपल आ रहे हैं या नहीं, ये आप कैसे देखेंगे? मैनेजमेंट रिव्यू मीटिंग्स की अटेंडेंस शीट से आपको डेटा मिल जाएगा। ऑलराइट, फिर आप ये भी देखेंगे कि उस कंपनी के कितने साइट्स हैं। मान लीजिए उनके पास में 100 साइट्स हैं, ठीक है, और आप देखते हैं कि उन्होंने सिर्फ दो मैनेजमेंट रिव्यू मीटिंग रखी है, वो भी साल के दो समय पे, और इसके अंदर कौन लोग आए हैं? बस कॉर्पोरेट के लोग आए हैं। तो इसका मतलब यह है कि वो तो अपने डाउन द लाइन जो साइट है उनकी, उन लोगों की बात ही नहीं सुन रहे। उनके क्या चैलेंजेस हैं, उनके क्या प्रॉब्लम्स हैं, उनको क्या इंप्रूवमेंट चाहिए, उन्हें क्या रिसोर्सेज चाहिए, वो उनको पता ही नहीं है। तो फिर आप मैनेजमेंट कमिटमेंट कैसे कह सकते हो? तो आप ये भी देखोगे कि इन्होंने अपने सारे साइट्स को, लोकेशंस को अपने मैनेजमेंट रिव्यू में इंक्लूड किया है कि नहीं।
तो मैनेजमेंट रिव्यू जब आप चेक करते हो एज एन ऑडिटर, वो मैनेजमेंट रिव्यू का रिक्वायरमेंट पूरा करेगा, लेकिन जो मैनेजमेंट रिव्यू की प्लानिंग है या इसका जो एग्जीक्यूशन है उसको आप यहाँ देखते हो कि मैनेजमेंट कमिटमेंट कितना स्ट्रांग है, राइट, बाय द स्केड्यूलिंग ऑफ द मैनेजमेंट रिव्यू एंड इट्स एग्जीक्यूशन. ओके, देन व्हाट डू यू सी द फूड सेफ्टी पॉलिसी. फूड सेफ्टी पॉलिसी का कंटेंट क्या है, क्या उन्होंने सारे पॉइंट्स इंक्लूड किए हैं. फूड सेफ्टी पॉलिसी के कंटेंट और आपका वहां पे विजिट दोनों आपस में कितने संलग्न है, कितना दोनों में सिंक्रोनाइजेशन है, कोई चीज उनकी गलत तो नहीं है, या ऐसी कोई चीज तो नहीं है जो उन्होंने लिख रखी है लेकिन कर नहीं रहे हैं. वो बोलते हैं कि वी विल गेट द बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट्स, बट उनके पास में कोई तरीका ही नहीं है चेक करने का कि वो जो प्रोडक्ट्स ला रहे हैं वो बेस्ट क्वालिटी है या नहीं है. कहीं से भी पैकेजिंग मटेरियल ले लिया कॉस्ट सेव करने के लिए, और कहीं से भी इन्होंने कोई रॉ मटेरियल ले लिया, आज यहाँ से लिया आज वहां से ले लिया, कल परसों कहीं और से ले लिया, कोई वेंडर ही फिक्स नहीं है उनका. तो इसका मतलब ये हुआ कि दैट दे आर नॉट डेडिकेटेड टूवर्ड्स द फूड सेफ्टी जर्नी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड द पीपल अटैच्ड विद देम. ऑलराइट, तो ये चीज हम कैसे चेक करेंगे, उनकी फूड सेफ्टी पॉलिसी की लैंग्वेज स्टेटमेंट्स और उनके यहाँ जो रियल इम्प्लीमेंटेशन हुआ उससे. ऑलराइट, देन व्हाट एल्स यू कैन चेक, यू कैन चेक कि क्या आपके विजिट के अंदर ऐसा कोई आपने ऑब्जर्वेशन देखा जहाँ पे कोई एक्शन या कोई रिक्वायरमेंट इसलिए पूरा नहीं हो पा रहा था क्योंकि देवर नॉट प्रॉपर रिसोर्सेस फॉर दिस. क्लियर, देवर नॉट प्रॉपर रिसोर्सेस फॉर द सेल, हैंड वॉशिंग नहीं हो पा रही है, इक्विपमेंट पूरा नहीं. आपका बैच 100 किलो का है, आपका इक्विपमेंट 50 किलो का है, उससे क्या होगा, आपको आधा बैच निकालना पड़ेगा और आधा बैच होल्ड करा रहेगा. फॉर एन एग्जाम्पल, आपको पापड़ बनाना है, ठीक है, पापड़ में दाल लगती है, उसका मॉइस्चर हाई होता है जब तक उसका पापड़ नहीं बना. ऑलराइट, डो का, तो अब आपने डो तो बनाया 100 किलो, क्योंकि तो डो का क्या होता है, आपको एक बात और समझनी पड़ेगी कि प्रोडक्शन और क्वालिटी के अंदर एज अ फूड बिजनेस यू हैव टू अंडरस्टैंड कि जो फॉर्मूला बनता है ना, रेसिपी, इट इज वेरी टू द पॉइंट, टू द लास्ट डेसिमल ऑफ द कॉम्पोजिशन. कोई चीज मान लीजिए डो में, जैसे पापड़ के डो में यू हैव खार, सो मान लीजिए मेरे उसके मेरे मैंने 10 किलो का एक रेसिपी बनाया जिसमें मेरा खार कितना होगा, फॉर एन एग्जाम्पल, जस्ट एन एग्जाम्पल, 1 किलो 17 ग्राम. अब 1 किलो 17 ग्राम के अंदर अगर मैं, ऐसा नहीं हो सकता है कि मैं इसको फर्दर बाय टू कर दूं या मल्टीप्लाई बाय टू कर दूं, वो एक पर्टिकुलर 10 किलो के लिए वैसा ही बनेगा. तो 10 किलो की रेसिपी यूज करके मैं 5 किलो का डिवाइड करके नहीं बना सकता, ये एक बैच वेट होता है. ऑलराइट, जिसका ही हमको बैच बनाना पड़ता है. तो आपको जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि हर जगह स्टैंडर्ड बैच वेट्स नहीं मिलेंगे. कभी कभी ऐसा होता है कि 98 kg का बैच मिलेगा, क्यों, क्योंकि वो फॉर्मुलेशन उसी तरह की बनी. ऑलराइट, तो क्या है, जैसे मान लीजिए मैं पापड़ का एग्जांपल लेता हूँ, आपके पास में 100 किलो का बैच है, बैच आपका जो बनेगा, जो डो बनेगा वो 100 किलो का ही बन सकता है, लेकिन आपने मशीन ली 50 किलो की, ठीक है, 50 किलो की मशीन पापड़ बनाने के लिए लेती है 2 घंटा, ठीक है, तब उसमें क्या होगा कि पहला बैच तो फ्रेश निकल गया जब मॉइस्चर लेवल आपका मेंटेन्ड है, पापड़ प्रॉपर कंसिस्टेंसी में पर्टिकुलर डायमीटर में बन के आ रहा है. अब आपका क्या, अब आप जो आपका बैच आपने 50 किलो का रखा छोड़ दिया, ठीक है, नॉर्मल कंडीशंस में वो ड्राई होने लगेगा, उसका मॉइस्चर बैठने लगेगा. ऑलराइट, वेट से बैठने लगेगा, ग्रेविटी से बैठने लगेगा. सो व्हेन यू विल वांट टू डू दिस, आप अपना जो नेक्स्ट बैच 50 किलो का उसमें चढ़ाएंगे विच इज अ पार्ट ऑफ द प्रीवियस बैच ओनली, तब क्या होगा, कोई ना कोई क्वालिटी पैरामीटर इफेक्ट होगा, ठीक है. अच्छा, अगर ये आपको पकड़ में आ गया प्रॉब्लम, तो आप क्या करेंगे, आप फिर उसको नीड करेंगे, आप फिर उस 50 किलो के बैच को नीड करेंगे,
और फिर उसको अपने मशीन में डालेंगे, क्यों, ताकि उसका जो आउटपुट है, जो पापड़ जो प्रेस होके निकलेगा वो प्रीवियस बैच की तरह निकले, राइट। तो इसमें क्या लगा, आपने टाइम एक्स्ट्रा लगाया, आपने मनी एक्स्ट्रा लगाया, मनी क्यों, क्योंकि एनर्जी कंज्यूम होती है, पावर कंज्यूम होती है, और इनफैक्ट आपका मैन पावर भी एक्स्ट्रा लगा जो लोगों को उसको रीप्रोसेस करना पड़ा। तो टू सेव ऑल दिस यू ऑप्टिमाइज एंड देन व्हाट यू विल हैव टू डू, यू विल हैव टू प्रोवाइड अ रिसोर्स व्हिच इज एडिक्वेट टू द ऑपरेशन, ऑलराइट। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू चेक कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई एक्टिविटी या कोई ऑपरेशन इसीलिए हैम्पर हो रहा हो, इसीलिए ऑब्स्ट्रक्ट हो रहा हो क्योंकि प्रॉपर रिसोर्सेस प्रोवाइड नहीं की गई, ऑलराइट। दिस इज अबाउट मैनेजमेंट कमिटमेंट एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अब फूड सेफ्टी कल्चर पर बहुत जोर दिया जा रहा है ग्लोबली, ठीक है, ग्लोबली, ऑलराइट। देन व्हाट यू कम टू अंडरस्टैंड इज कि जब आपने ये देख लिया कि मैनेजमेंट कमिटेड है, नाउ यू टॉक अबाउट व्हाट, यू टॉक अबाउट कम्युनिकेटिंग द एडिक्वेट एंड द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, ऑलराइट। इस कम्युनिकेशन को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, वन व्हिच इज एक्सटर्नल कम्युनिकेशन, अदर इज इंटरनल कम्युनिकेशन। एक्सटर्नल कम्युनिकेशन is when you talk or you communicate the relevant data and information to other businesses associated to your business, then it is called as external communication. Okay, when you are rotating the information within the organization, then it is called as the internal communication. इंटरनल कम्युनिकेशन के अंदर कम्युनिकेशन को स्प्रेड या रोटेट करने वाला कोई एक डिपार्टमेंट नहीं होगा, इट कैन बी मल्टीपल डिपार्टमेंट्स, ओके, और हर डिपार्टमेंट राहुल कैन यू प्लीज म्यूट योरसेल्फ, हेलो, राहुल को दे प्लीज। हाँ, और so it is internal communication and external communication as I was telling you, and internal communication के अंदर as I was telling you that there is no one department that will be responsible or accountable for rotating the information within the organization, it will be multiple qualitative departments जो होते हैं organizations के अंदर, their responsibility is generally to rotate and spread the information about the product and the packaging, all right, and the processes also. Production talks about majorly about the process, the pre-process parameters and requirements, and how we are overcoming that. At the same time, the purchase and logistics are the departments which will keep you updated about the logistics requirement, all right. The HR, the human resource departments keep telling you about the manpower, the training, the updates from the regulatory bodies, etc. All right, the legal requirements. So every department has their own share because when you recruit people, you are recruiting them with an eligibility of being technically equipped of the department. आप जब प्रोडक्शन में अप्लाई करते हो, the person should be knowing about the machinery, the operations of machinery, and the movement of product process in that machinery. ऑलराइट, अगर आप बियर की बात करें या किसी भी डिस्टिल्ड अल्कोहल की बात करें तो वहाँ पे ब्रूअर्स होते हैं, सो ब्रूअर्स विल हैव अ टेक्निकल इंफॉर्मेशन अबाउट द केमिस्ट्री ऑफ द प्रोडक्ट, ऑलराइट। यू यू विल हैव प्रोडक्ट टेक्नोलॉजिस्ट, यू विल हैव पैकेजिंग टेक्नोलॉजिस्ट आल्सो इन कंपनीज, यू विल हैव R&D। ये आप जो रिक्रूट करते हैं, ये जो आपकी टीम्स होती हैं, डिपार्टमेंट की टीम्स होती हैं, दे आर दे सफाइस द रिक्वायरमेंट ऑफ द टेक्निकल इंफॉर्मेशन ऑफ द डिपार्टमेंट, written process and packaging, so they will be responsible for the technical information across the company. मेरे को एक मिक्सचर है, नमकीन का मिक्सचर है, मुझे उसको पैक करना, right? Now my purchase department जो बाहर से मार्केट से
आप कोटेशन लेके आएंगे फॉर द काइंड ऑफ पैकेजिंग दैट हैज टू बी यूज्ड. हाउ विल दे नो व्हाट काइंड ऑफ पैकेजिंग इज गुड इनफ फॉर द प्रोडक्ट दैट यू हैव. इट इज ओनली पॉसिबल व्हेन द प्रोडक्ट टेक्नोलॉजिस्ट एंड द पैकेजिंग टेक्नोलॉजिस्ट और द प्रोडक्शन मैनेजर शेयर दिस इंफॉर्मेशन कि ये जो प्रोडक्ट है इसके अंदर आर्सेनिक ज्यादा है, तो अगर आप इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेके आएंगे तो इसके बीच में रिएक्शन हो सकता है. अगर मेरे पास जूस है जिसका पीएच लेवल लेट्स से 4 है और आप इस तरह का कैन मटेरियल लेके आएंगे तो इनके बीच में करोजन और ऑक्सीडेशन हो सकता है. सो ऑल दिस काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन विच इज इम्पॉर्टेंट फॉर एनी डिपार्टमेंट टू टेक अ डिसीजन इन अ प्रोसेस that is included in the internal communication. All right, external communication kya hota hai, your stakeholders ya like vendors, transporters ya consumers. Agar aap koi packet dekhte hain product ka, uske andar jab likha hota hai ki not for infants below 12 months of age, what is that? That is an external information that the company is providing to the parents of the child who will not give that product to a child because it may harm them. This is called as consumer information. This is actually a part of external communication. Clear, I believe, to all of you. So let us see what the standard talks about the external and internal communication. So what is a part of internal communication? Packaging, storage, and distribution systems, personal qualification levels, and allocation of responsibilities and authorities. इसका मतलब क्या हुआ कि आपके जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, जो आपके डिफरेंट सेगमेंट्स हैं बिजनेस के अंदर, वहां पर आपको किस क्वालिफिकेशन लेवल का पर्सनल का रिक्वायरमेंट है और जो आपकी पूरी रिक्रूटेड टीम है उस टीम के अंदर आपने कैसे इन लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज को प्लेस किया हुआ. एलोकेशन मतलब जो जहां पे सबसे सूटेड हो उसको वहां पे ऑपरेशन में फिट करना. ऑलराइट, दैट इज कॉल्ड एज एलोकेशन. डेलीगेटिंग और एलोकेटिंग द राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब एट द राइट टाइम. ऑलराइट, दैट इज कॉल्ड एज एलोकेशन. सो ये दोनों चीजें आर अ पार्ट ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन ऑफ पर्सनल क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन ऑफ द पर्सन एंड एलोकेशन ऑफ दैट राइट पर्सन टू द राइट जॉब. ठीक है, देन स्टैट्यूटरी एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स, आपके जो प्रोडक्ट का या प्रोसेस का जो अथॉरिटी का जो रिक्वायरमेंट्स है. इन योर केस स्टैट्यूटरी एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स विल ऑलवेज बी FSSAI रिक्वायरमेंट्स. ओके, दैट रिक्वायरमेंट विल बी परकुलेट थ्रू आउट द सिस्टम. नॉलेज रिगार्डिंग फूड सेफ्टी हैजर्ड्स एंड कंट्रोल मेजर्स, जो भी आपका प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट के ऊपर जो भी फूड सेफ्टी के हैजर्ड्स की पॉसिबिलिटी है, चांसेस है, लाइक्लीहुड ऑफ एनी हैजर्ड विच कुड बी फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल और एनीबडी हु नोज द फोर्थ हैजर्ड, रेज योर हैंड व्होएवर नोज. रेडियोलॉजिकल. Yeah, so there are these parts of the chemical hazards. One is radiological and the other one is assumed as allergenic. All right, so these hazards and their control measures. All right, so the knowledge regarding the product, the hazard related with the product and its control measures, ye knowledge spread karna is a part of internal communication. And this has to be very updated because with the various research and methodologies that are coming up and technological innovations, every day you find something new. Very recently, it was found that a little earlier we knew that there is a possibility of melamine in milk if the milk product is imported. All right, then we also came to know about formalin. Could be probably present in any fresh river fishes. So similarly, and this information is then spread. So, क्या होता है जब FSSAI को मालूम पड़ा?
ऐसे केसेस आए हैं जहां पे फॉर्मुलिन मिला है रिवर वाटर फिशेस के अंदर, वो क्या करेंगे, वो नोटिफिकेशन जारी करेंगे, वो नोटिस जारी करेंगे आपकी एफबीओस को, वो नोटिस मिलेगा। अब एफबीओ के मालिक के पास में नोटिफिकेशन आ गया। नाउ हाउ विल द क्वालिटी पर्सन बी एबल टू यू नो मॉडिफाई द प्रोसेसेस या एनालिसिस अनलेस दे कम टू नो अबाउट दिस इंफॉर्मेशन। सो इट इज इम्पोर्टेंटली अ पार्ट ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन टू शेयर द नॉलेज रिगार्डिंग फूड सेफ्टी हैजर्ड्स एंड कंट्रोल मेजर्स। ऑल राइट, देन कस्टमर सेक्टर एंड अदर रिक्वायरमेंट्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जर्व्स, दैट इज जैसे मैंने कॉन्सेप्ट आपको बताया था बिजनेस टू कंज्यूमर एंड बिजनेस टू बिजनेस, उसी हिसाब से एनी कस्टमर सेक्टर और अदर रिक्वायरमेंट्स दैट द ऑर्गेनाइजेशन विल ऑब्जर्व ड्यूरिंग इट्स ऑपरेशन। ऑल राइट, रेलिवेंट इंक्वायरीज फ्रॉम एग्जिस्टिंग एक्सटर्नल इंटरेस्टेड पार्टीज, दैट इज फॉर एन एग्जाम्पल ट्रांसपोर्टेशन है, ट्रांसपोर्टेशन वॉन्ट्स टू नो द काइंड ऑफ टेम्परेचर कंट्रोल दैट यू विल हैव। ओके, दे विल आस्क इट टू द पीपल इन द डिपार्टमेंट्स व्हिच आर एसोसिएटेड विद द ट्रांसपोर्टेशन कंपनी। नाउ हाउ विल दे नो दिस इंफॉर्मेशन, दे विल नो दिस इंफॉर्मेशन ओनली व्हेन दिस इंफॉर्मेशन इज रोटेटेड फ्रॉम द प्रोडक्ट टेक्नोलॉजिस्ट। राइट, कि अगर मेरा प्रिपेयर्ड प्रोडक्ट अगर फैक्ट्री से बाहर निकलता है राइट, तो वो कितने समय तक नॉर्मल टेम्परेचर पर रह सकता है। अगर वो ट्रांसपोर्ट व्हीकल रूम टेम्परेचर पर मेंटेन्ड है, रेफ्रिजरेटेड नहीं है, और वो क्रॉस करती है एरियाज जैसे वारंगल वापी वलसाड़ जहाँ पे जून के समय में टेम्परेचर जाता है 40 डिग्रीज, तो कितनी देर तक वो 40 डिग्रीज को एक्सपोज रहकर प्रोडक्ट को नुकसान नहीं होगा। ऑल दिस इंफॉर्मेशन हु विल नो, द पर्सन हु इज स्टैंडिंग एट द डिस्पैच एरिया एंड रिकॉर्डिंग की कौन सी गाड़ी कितना माल लेके गई, उनको नहीं पता रहेगा ये चीज। हु विल नो दिस, द प्रोडक्ट टेक्नोलॉजिस्ट विल नो दिस, R&D person will know this, the quality person will know this, production person will know this. So how will the purchase person or the logistics person get to know? जब ये internal information in the organization is just rotated, right? So this is also an important element of internal communication. Then we talk about the any other condition that can have an impact on food safety, like adulteration हो गया, या food fraud हो गया, या आपने you want to put up tamper-proof seals on the transport vehicles. You want to have a particular CCTV camera in a particular room. Why? You want to address issues with food fraud and food defense. So all these things, how will they come into play? They will come into play by internal communication. All right. You found that you had, hum wapas for example lete hain, that you estimated that a 1 liter soap is enough for 100 people for a week's time. ओके, फिर आपने ये देखा कि मेरे पास में जो जो एडमिन का बंदा है उसको 15 दिन हो गए हैं वो सोप लेने ही नहीं आ रहा है मेरे पास। सोप कंज्यूम होता है तो रिफिल करना चाहिए, वो आ ही नहीं रहा है। मैंने उसको पूछा तो उसने बोला कि अभी जरूरत ही नहीं है, अभी तो फिल्ड अप है सोप, अभी तो मेरे पास कैन भी पड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि द हैंड्स आर नॉट बीन वॉश प्रॉपरली, देयर इज नॉट एन इम्प्रॉपर देयर इज एन इम्प्रॉपर शेड्यूलिंग ऑफ वॉशिंग हैंड्स। People are not washing hands. Probably there is, ये भी जरूरी नहीं है कि इसमें किसी की गलती हो, कोई बड़ा इक्विपमेंट आया और वो इक्विपमेंट इमिडिएटली इंस्टॉल नहीं हो सकता, तो उन्होंने इक्विपमेंट को ऐसी जगह रख दिया जहां पे आपका हैंड वॉश बेसिन ऑब्स्ट्रक्ट हो गया। अब लोग वहां जा ही नहीं पा रहे हैं हैंड वॉश करने के लिए, ऐसे भी बहुत केसेस होते हैं। सो दिस इंफॉर्मेशन हाउ विल इट कम टू नो टू द पीपल इन द मैनेजमेंट, हाउ विल दे कम टू नो अबाउट द प्लेसमेंट्स? They will come to know when there is an internal communication which is strong enough, right? आपको बार बार आपके कन्वेयर लाइन के ऊपर हेयर मिल रहा है, okay? स्क्रू मिल रहा है, ठीक है, या ऑर्डर आ रहा है। वो कैसे, वो क्यों आ रहा है? क्योंकि हो सकता है कि सब लोगों ने कैप पहना हुआ है, सब लोग सब प्रिकॉशन मैनेज कर रहे हैं, लेकिन जो ऑपरेटर है जिसको सिर्फ स्टार्ट करने के लिए आना है, टेक्निकल पर्सन है, वो मशीन को स्टार्ट ऑन करने आता है और ऑफ करने आता है। वो जब अपनी कवर से आता है वो बोलता है मैं तो कोई क्वालिटी का बंदा नहीं हूँ, मैं प्रोडक्शन का बंदा नहीं हूँ, मैं तो कैप्टन हूँ। बिना कैप पहन के आता है, उसके लंबे लंबे बाल, वो बाल टूट के गिरते हैं, क्योंकि वो बाल बरगंडी कलर का है और सब जानते हैं कि वो बंदा बरगंडी कलर करता है बालों में, इससे पता पड़ा
कैसे पता पड़ता? नहीं पता पड़ पाता. सो दिस इंफॉर्मेशन कुड कम ओनली व्हेन देयर इज अ प्रॉपर स्ट्रॉन्ग इंटरनल कम्युनिकेशन पैटर्न ऑफ कंप्लेन रजिस्टरिंग. आपके इक्विपमेंट के अंदर कहीं ग्रीसिंग करना है, इंजीनियर आता है, मेंटेनेंस डिपार्टमेंट का बंदा आता है, वो ग्रीसिंग करके चला जाता है. राइट, अब वो क्या कर रहा है, जब भी उसने अनइंस्टॉल किया, वापस फिक्स किया मशीन को, उसके जो लेफ्ट ओवर्स हैं, जो स्पेयर्स हैं, वो वहां पर छोड़ दिए उसने. और ये दो तीन बार ऐसा हुआ कि नट्स आपको कन्वेयर से मिल गया प्रोडक्ट के साथ, अगर ये पैकेजिंग में चला जाता तो हैजर्ड हो जाता. राइट, दिस इंफॉर्मेशन दैट द वर्क इज कंप्लीट, अगर ये मेंटेनेंस वाला बंदा ही अपनी सोच से काम कंप्लीट करके चला जाए और प्रोडक्शन वाला बंदा या बंदी उस समय ये समझ लें कि द वर्क इज कंप्लीट, द जॉब इज डन, द प्रोसेस कैन रन एज यूजुअल, इज अ लैक ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन. ऑलराइट, यू आर अज्यूमिंग एवरीथिंग इज ओवर. जो एडमिन के लोग हैं, उन्होंने देखा कि कोई है नहीं अभी यहाँ पे, चलो प्रेस कंट्रोल करवा देते हैं. वो बंदा अपना यूएलवी लेके आया, यूएलवी मींस अल्ट्रा लाइट पे, तो वहां पे लेके आया, वहां पे उन्होंने पूरा प्रेस कंट्रोल कर दिया, पूरे में स्प्रेड कर दिया, फॉग कर दिया उसको, और अपना काम करके चला गया. बेसिकली उन्होंने अपने प्रोडक्ट को होल्ड पे डाला. कन्वेयर की स्ट्रैप के अंदर प्रोडक्ट था, जो एडमिन को नहीं पता होगा, प्रेस कंट्रोल वाले को नहीं पता होगा. उन्होंने आके प्रेस कंट्रोल कर दिया, पूरे रूम के अंदर, हॉल के अंदर फॉगिंग कर दी उन्होंने. क्या होगा, वो सारा का सारा केमिकल जो है वो प्रोडक्ट के ऊपर बैठ जाएगा. उसमें अगर ओडर है तो पता पड़ जाएगा, नहीं तो पता भी नहीं पड़ेगा आपको. पर्सन चला गया प्रोडक्ट के साथ में. ये चीज कैसे प्रिवेंट होगी? दिस वाज अ लैक ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन. ये कैसे प्रिवेंट होगी? ये प्रेस कंट्रोल करने के लिए प्रोडक्शन वाला अप्रूव करेगा दैट दे कैन कम इनसाइड. जब वो प्रेस कंट्रोल कर लेंगे, उसके बाद प्रोडक्शन वाला साइन ऑफ करेगा, हाउसकीपिंग वाले को बोलेगा कि अब यहाँ प्रेस कंट्रोल हो चुका है, आप क्लीनिंग कर दीजिए. क्लीनिंग करने के बाद में ही मेरा प्रोडक्शन चालू होगा. प्रोडक्शन वाला मेंटेनेंस डिपार्टमेंट को बोलेगा ये ब्रेक डाउन हो गया है, आप इसको ठीक कर दीजिए. वो आपके ठीक करेंगे, और ठीक करने के बाद में प्रोडक्शन एग्जीक्यूटिव विल चेक द एंटायर एरिया कि कुछ रह तो नहीं गया है. वो आपको देखेगा कि आपके पास में आने से पहले 11 स्क्रूज थे, काम करने के बाद में आपके पास में 10 स्क्रू हैं, मतलब एक स्क्रू आपने कहीं छोड़ दिया. वो आप पहले पूरा कीजिए, उसके बाद ही अपना लाइन चलाएंगे. दिस इज कमिटिंग टू फूड सेफ्टी बाय इम्प्रोवाइजिंग. I hope this part is clear to all of you, how this is important. All right. So this exactly is the importance and the requirement of internal communication. All right. And isko hum log kaise check karenge as auditing? During the audit, what you will do, aap alag-alag departments ke andar internal communication ke factors ko check karenge. Ek purchase department ke paas mein, jo raw material purchase karenge, packaging material purchase karenge, उनके पास में पैकेजिंग और रॉ मटेरियल का स्पेसिफिकेशन होना चाहिए विच इज अपडेटेड. जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, जिसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कस्टमर कंप्लेन की, रिकॉल की, विड्रॉवल की, उनको सीसीटीवी के बारे में मालूम होना पड़ेगा. आप किसी भी मार्केटिंग पर्सन से बोलेंगे मुझे प्लीज कनेक्ट मी टू द पर्सन, आप बात करेंगे, यू विल जस्ट आस्क देम, डू यू नो व्हाट आर योर सीसीटीवीज? Do you know which is the most critical step in your process? If they don't know about it, इसका मतलब कि इन्होंने internally अपनी company में कभी भी अपनी CCP जैसी important चीज को कभी discuss नहीं किया. All right? A person who is responsible for customer complaints, a person who is responsible for recall and withdrawal, does not know about CCPs. आप उन्हें पूछ सकते हैं कि marketing वाले को phone करके कि आप मुझे ये बताइए कि आपका फोन कर सकते हैं, मींस व्हेन यू आर कंडक्टिंग एन ऑडिट, यू आर सिटिंग विद द ऑर्गेनाइजेशन पीपल एंड ऑडिटिंग देम, आस्किंग देम क्वेश्चंस, यू कैन आस्क देम टू कॉल देम, लेट देम नो दैट यू वांट टू टॉक टू देम, एंड देन यू कैन पुट दिस क्वेश्चन फॉरवर्ड. ऑलराइट, यू कैन आस्क देम, आपकी लेबलिंग जो बैच नंबर आता है ए बी सी एन एन, मतलब नंबर नंबर, देन एक एक्स, इसने इस बैच नंबर का मतलब क्या है? अगर वो सेल्स एंड मार्केटिंग वाला आपको बता पाता है, दैट मींस दे हैव शेयर्ड दिस इंफॉर्मेशन, व्हाट इज मेंट बाय द बैच नंबर, व्हाट इज द करेक्ट बैच नंबर. अगर गलत बैच नंबर जाता है, दे आर इक्वली रिस्पॉन्सिबल
to share with the company if गलत प्रोडक्शन चला गया. If they don't know, they will not know anything about this. All right, so it is important that you know about the batch numbers, etc. So basically, what I'm trying to say here is that you can always, converse and question those people who are not in the mainstream department. अगर वो जवाब नहीं दे पाते हैं, इसका मतलब इंटरनल कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग नहीं. राइट, देन क्रॉस फंक्शनल चीजें जो होती हैं, जैसे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट शुड नो अबाउट द क्लीनिंग प्रोसेस. ऑल राइट, द एचआर डिपार्टमेंट शुड नो अबाउट पेस्ट कंट्रोल. द क्वालिटी डिपार्टमेंट और द लॉजिस्टिक्स डिपार्टमेंट शुड नो अबाउट द ट्रेनिंग. ऑल राइट, तो ऐसा क्रॉस एक्सपोजर्स होने चाहिए. पीपल शुड नो अबाउट लेबोरेटरी प्रैक्टिसेस. पीपल शुड नो अबाउट व्हेन द प्रोडक्ट इज बीइंग रिजेक्टेड, व्हाट आर द पैरामीटर्स. राइट, सो ये चीजें आपको हेल्प करती हैं मालूम करने के लिए हाउ स्ट्रॉन्ग इज द इंटरनल कम्युनिकेशन. राइट, जैसा कि हम लोग एक्सटर्नल कम्युनिकेशन की बात कर रहे थे, वी टॉक्ड अबाउट द इंफॉर्मेशन दैट इज देयर विद द सप्लायर्स एंड कॉन्ट्रैक्टर्स. ठीक है, सप्लायर्स कॉन्ट्रैक्टर्स मतलब हम दोनों वर्ड्स की यूज करते हैं. या तो वो आपको प्रोडक्ट सप्लाई कर सकते हैं या फिर वो आपके सर्विस प्रोवाइडर्स हो सकते हैं. ऑल राइट, एंड एज वी डिस्कस्ड कस्टमर्स और कंज्यूमर्स, आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन द टर्म ऑफ कस्टमर एंड अ कंज्यूमर. नाउ अ कस्टमर कैन बी बोथ अ कस्टमर और अ कंज्यूमर. ऑल राइट, कस्टमर और अ यूटिलाइजर. कंज्यूमर कैन बी अ कस्टमर और अ कंज्यूमर. ऑल राइट, एंड क्या होता है, प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन होना चाहिए इनके पास अवेलेबल. प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन क्या होता है, वो स्टेटमेंट्स होते हैं या वो इंस्ट्रक्शंस या गाइडलाइंस होती हैं जो कि प्रोडक्ट के यूज के बारे में बताती हैं. जैसे कि अगर आपको पता ही नहीं होता तो आप नॉर का सूप पाउडर खा लेते या उसका डो बना के रोटी बनाने की कोशिश करते. अगर आपको ये नहीं पता होता कि उसको हमें रिकॉन्स्टिट्यूट करना है, व्हाट इज द टेक्नोलॉजिकल टर्म हियर, रिकॉन्स्टिट्यूशन. तो जो एमटीआर के ब्रेकफास्ट प्रोडक्ट्स आते हैं जिनको आप बॉइलिंग वाटर में डालें तो वो उपमा बन जाएगा. हाउ विल यू नो ऑल दीज थिंग्स अनलेस यू आर टोल्ड. आप सबसे पहले चीज मैगी बनाते समय, मैं तो आज भी जब मुझे, अब इतने सारे नूडल्स हो गए हैं मार्केट के अंदर, तो मुझे आज भी जब मुझे मैगी बनाना होता है तो आई जस्ट चेक अगेन दैट व्हाट इज द अमाउंट ऑफ क्वांटिटी ऑफ वाटर रिक्वायर्ड फॉर दैट पर्टिकुलर कंपनी, नेस्ले और आईटीसी व्हिचएवर. सो व्हाट इज दिस, दिस इज द इंस्ट्रक्शन और द गाइडलाइंस फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन टू द कंज्यूमर. व्हाट इज द इंटेंडेड यूज. The intended use is probably it can be consumed directly or it cannot be consumed directly. If it can be consumed, then who can consume it? जैसे अगर मैं कुछ शुगर, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल आई मेड समथिंग, ट्राइड टू मेक समथिंग हेल्दी, सो आई डिड नॉट वॉन्ट टू पुट शुगर, आई पुट एन आर्टिफिशियल स्वीटनर. अगर आर्टिफिशियल स्वीटनर के अंदर मैं एस्पर्टेम यूज करता हूँ, सो देर इज अ सेंसिटिव पॉपुलेशन ग्रुप दैट कैन नॉट कंज्यूम एस्पर्टेम. ऑल राइट, so it is my responsibility as a food business organization to mention on the product that not everybody can have MSG or aspartame. Okay, so that is also called as intended use. Then it is important that I also mention the storage of the shelf life guideline, hai na, expiry kab hai product ka, best before kab hai product ka, kis temperature pe rakhna hai, sunlight expose nahi karna hai. Aap dekhte honge ki When you go on a road trip, you will find कि जितने भी road side जो जो shops होती हैं, they all keep beverages, Coke, Cola, Sprite. You will find all of them hanging outside on the shops. But होता क्या है? They have this plastic bottle. Okay? In the plastic bottle, then there is UV rays of the sun. When they pass through this, they decompose certain or disintegrate certain chemicals which can produce phosphoric acid in the carbonated beverages. So they are ideally not supposed to be exposed to direct sunlight. Aur ye likha bhi hota hai uske andar. All right, so there are few things which are important for the product safety and have to be mentioned as per the product requirements and the guidelines on the product itself. That is called as consumer information. That is a part of external
communication. All right. Then if something goes wrong, you are not feeling comfortable, you found a rodent inside a bread packet, you found a lizard inside a ketchup bottle. So who do you connect with in the company? You will not just go to the company and show it to them. You want to connect with somebody first, right? There has to be some kind of some customer care, something that is present which can relate to your challenge or your concern, your problem or your complaint, and can tell you the right kind of effort that you can do to overcome that concern, right? So that information is also a part of external information, all right? So these are the elements of external communication, where you not only have to establish what kind of external communication you will have, but also you will have to establish how are you going to have this communication arranged with the external parties. All right. And who are these? These are two kinds of bodies. One is a supplier or contractor. The other one is a customer or consumer. Eight level idhar or eight level udhar. All right. And the three things that you will make sure that your customers or consumers know are the product information that talks about their use, that talks about their storage, and that talk about their life. Second, any inquiry, contract, or order handling, including amendments in the program, in the, any change in the order handling. Third, about any customer complaint or feedback. All right, these are the elements of external communication. And as I told you, what exactly you will check as an auditor? You will check if their vendors, what you will do, you will just pick up one raw material. You will ask who is the vendor of this raw material, who is the supplier of the raw material. You will check if that supplier has accepted the raw material specification or not. Okay, quality wale ne banaya ya R&D wale ne banaya, पूरी कंपनी में स्प्रेड कर दिया, वो जरूरी नहीं है क्योंकि सप्लायर तो कोई और है ना, सिर्फ इतना जरूरी नहीं था कि आपने सिर्फ अपनी कंपनी में शेयर किया है, आपने सिर्फ इंटरनल कम्युनिकेशन को फुलफिल कर दिया, बट जो आपको मटेरियल सप्लाई करने वाला है उसके पास वो स्पेसिफिकेशन पहुंचना चाहिए. सो एज अ पार्ट ऑफ एक्सटर्नल कम्युनिकेशन यू विल मेक श्योर दैट द सप्लायर हैज एक्सेप्टेड. तो कैसे होगा, या तो आप कॉन्ट्रैक्ट चेक कर सकते हो, है ना, या कोई अलग से अगर उन्होंने डॉक्यूमेंट उनको उनसे एक्सेप्ट किया हुआ है, इस तरह से हो सकता है, या तो कोई हार्ड कॉपी हो जिसमें आपका प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन लिखा हो, स्पेसिफिकेशन लिखा हो, और आपके सप्लायर ने उसको एक्सेप्ट किया हो विद द सिग्नेचर एंड द डेट. दिस कैन बी सेपरेटली डन, इट कैन बी अ पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, इट कैन ऑल्सो बी अ पार्ट ऑफ ईमेल. आप ईमेल में चेक कर सकते हैं कि कंपनी ने सप्लायर को भेजा, सप्लायर ने सेम ईमेल को एक्सेप्ट करते हुए एक्नॉलेज करते हुए. ऑल राइट, देन द सेकेंड पार्ट ऑफ इट अबाउट कंज्यूमर प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन एंड कस्टमर फीडबैक एंड एनालिसिस, व्हाट यू कैन डू, यू कैन आस्क देम टू शो यू एनी कस्टमर कंप्लेंट. ओके, कई बार ऐसा होता है कि दे विल नॉट लॉग ऑल द काइंड ऑफ कस्टमर कंप्लेंट. उस केस में क्या करते हैं कि यू कैन चेक ऑन द इंटरनेट इफ यू वॉन्ट टू बी वेल प्रिपेयर्ड, और एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम कि आपके क्या क्या मोड है कस्टमर कंप्लेन एक्सेप्ट करने की, आप उन मोड्स पे चेक कर सकते हैं कि व्हाट ऑल आर द कस्टमर कंप्लेंट्स. यू कैन गो टू देयर वेबसाइट, यू कैन गो टू देयर पेज ऑन फेसबुक और लिंक्डइन, एंड इफ इन केस देयर हैज बीन अ कस्टमर कंप्लेन, यू कैन आस्क देम हैव यू वैलिडेटेड दिस. ऑफ कोर्स यू आर नॉट गोइंग टू गो विद द सोशल मीडिया दिस थिंग, बट इफ देयर वाज अ कंप्लेन दे मस्ट हैव मेड सम काइंड ऑफ एक्शन अगेंस्ट इट. They could have firstly found out if that was correct or not. So whatever has been their action based on the customer complaint, what have they done about it? That entire process you can check. All right, as whenever you are auditing the company. Now firstly, what will you check? What I check for external communication, the first thing is I ask them to give me any product. Okay. उनका प्रोडक्ट मंगाता हूँ, उस पर जो कस्टमर केयर का नंबर लिखा होता है वो नंबर पे कॉल करता हूँ, एंड देन मेनी टाइम्स आई हैव फाउंड दैट नोबडी पिक्स अप द नंबर और द नंबर इज नॉट वैलिड. दैट इज अ बिग नॉन कंफॉर्मिटी इन दैट केस. हाउ विल समबडी प्लेस अ कंप्लेंट?
And then if it is an email, I email immediately. And then I ask them to tell me the time taken for them to read the email. Aap read receipt bhejte hain email ka, you come to know. All right. So these are some ways how you can actually include them in your audits. Okay. Then you can check with other organizations that they have an impact on. Have a seen. So exactly with your question, as I told you, that they may not always show you the complete login. Okay. So you can check on the internet or the social media, because they have official pages now. The companies will have official pages. So you can always check on the internet by searching. And on each search engine, you will find categories. So you can go with news. Okay. Post and news. So that can show you. ठीक है, अब अगर नहीं भी कुछ दिख रहा है तो यू कैन नॉट फोर्स देम टू, बिकॉज नॉट एवरीबडी पोस्ट कंटेंट ऑल्सो, राइट? बट दीज आर द वेज यू कैन चेक बियॉन्ड व्हाट दे टेल यू. ओके, व्हेन यू आस्क देम फॉर कस्टमर कंप्लेंट्स, दे मे नॉट टेल यू द कंप्लीट ट्रूथ. ओके, दे मे नॉट. सी, वी कैन नॉट ऑलवेज अज्यूम रॉन्ग अबाउट द कंपनी. ओके, देर आर मेनी केसेस इन माई ऑडिटिंग ऑल्सो वेर आई फाउंड दैट द पर्सन हैव टोल्ड अस बाय देमसेल्व. But sir, these were the three complaints and this is what we have done about it. All right. So we can only go to a level where, you know, the things are auditable. Okay. Now, in case you find that there is a complete block, there is no email, there is no website, there is no social media handle, there is nothing at all, then you can say that their external communication is improper. Okay, then you can say that there is a deviation in the requirement, because where exactly it is open for the public to complain. Okay, to a certain extent you will go to understand what is existing. If you really find yourself blocked, ki yaar inka to na social media page hai, na koi website hai, na inke paas mein koi email kaam kar raha hai, phone number hai, wo to kabhi bhi switch off ho sakta hai, that is inefficient. So as an auditor, when you're auditing and you want to make a report, you can mention that with the current information, no complaints were observed. However, the system seems to be inefficient because of the lack of external communication or lack of communication channel or complaints by the customer. Or aisa hota hai. बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो आप लोग डेली यूज में लेते हैं, उसके अंदर आपको कई प्रोडक्ट्स ऐसे मिलेंगे जिसके अंदर एक्सटर्नल कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग नहीं है. यू हैव नो प्लेस टू कंप्लेन अबाउट देम, राइट? सो दैट कैन सर्टेनली बी टेकन एज अ नॉन कंफॉर्मेंस अगेंस्ट एक्सटर्नल कम्युनिकेशन. ऑलराइट, दैट इज इंपॉर्टेंट. देन व्हाटएवर कम्युनिकेशन दैट दे हैव कंडक्टेड शुड बी रिकॉर्डेड. ओके, रिकॉर्ड कीपिंग तो चीज एक ऐसी है जिसमें कि जिसके अलावा आप पास्ट की किसी भी एक्टिविटी को एविडेंटली कंफर्म नहीं कर सकते. ऑलराइट, सो रिकॉर्ड ऑफ एवरीथिंग इज इंपॉर्टेंट एंड रिकॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. ऑलराइट, देन यू नीड टू हैव अ रिकॉर्ड आल्सो ऑफ योर कम्युनिकेशन विद द अथॉरिटीज. ऑलराइट, ठीक है. सो आपकी जैसे FSSAI हो गया या आपका FSMS सर्टिफिकेशन बॉडी हो गई, ऑलराइट, तो उनके साथ में आपका जितना भी कम्युनिकेशन होता है, आपका गिव एंड एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, वो सब चीजों का रिकॉर्ड और डॉक्यूमेंटेशन को होना जरूरी है. ऑलराइट, अलोंग विद द कस्टमर्स. उसके बाद में आपका एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि कौन कम्युनिकेट कर रहा है एक्सटर्नली. जैसे इंटरनल कम्युनिकेशन के अंदर ये इंपॉर्टेंट था, वैसे ही एक्सटर्नल कम्युनिकेशन के अंदर भी इंपॉर्टेंट है कि हु इज दैट पर्सन हु इज रिस्पॉन्सिबल to communicate externally, क्योंकि ये बहुत sensitive information होता है. ओके, आप क्या चेक करेंगे कि अगर उनके roles and responsibility matrix के अंदर उन्होंने किसी person particular को designate किया है कि नहीं. Clear? उसके बाद में ये सबसे important है ये देखना कि उन्होंने communication किया है, वो तो ठीक है, उन्होंने external communication के requirement को partly meet किया है, लेकिन उस कम्युनिकेशन का आउटपुट क्या है. कस्टमर ने आपको कंप्लेन किया, आपने उस कंप्लेन को सुना, समझा, अब आगे क्या किया?
दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. तो वो एक्शंस आपको रिकॉर्ड करने हैं, डॉक्यूमेंट करने हैं. आपको आपका थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन हुआ, आपका अथॉरिटी बॉडी का आपका इंस्पेक्शन हुआ, आपने एक्सटर्नल कम्युनिकेशन भी किया, बट उसके बाद में जो आउटपुट निकला आपने उसको इंटरनली कम्युनिकेट करने के लिए कहीं रिकॉर्ड किया, कहीं एनालाइज किया. सो जब तक वो नहीं होगा आपका एक्सटर्नल कम्युनिकेशन का प्रेरोगेटिव पूरा नहीं होगा. ऑलराइट, सो व्हाट एग्जैक्टली विल यू बी चेकिंग विद देम? जो मैनेजमेंट रिव्यू मीटिंग्स होती हैं, दैट गिव यू द बेस्ट इंफॉर्मेशन अबाउट एक्सटर्नल एंड इंटरनल कम्युनिकेशन. ठीक है, क्या हम अपने मैनेजमेंट रिव्यू मीटिंग्स के अंदर इंटरनल कम्युनिकेशन के एलिमेंट्स और एक्सटर्नल कम्युनिकेशन के एलिमेंट्स को डिस्कस कर रहे हैं कि नहीं? क्या उनके पास में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी मैट्रिक्स बना हुआ है, उसके अंदर कौन कम्युनिकेट करेगा किसके साथ ये लिखा हुआ है, चाहे वो इंटरनल कम्युनिकेशन हो, चाहे वो FSSAI हो, चाहे वो FSMS की बॉडी हो, या वो कंज्यूमर या सोशल मीडिया. ओके, सोशल मीडिया स्पोक्स पर्सन भी अलग से नॉमिनेटेड होते हैं. ऑलराइट, देन वो किस तरह से कम्युनिकेट कर रहे हैं, आप ईमेल चेक कर सकते हैं. आप कभी किसी के साथ में मीटिंग्स होती हैं, एक्सटर्नल मीटिंग्स होती हैं, वो मिनट्स ऑफ मीटिंग के अंदर उनको मिनट्स रिकॉर्ड किए जाते हैं, आप वो चेक कर सकते हैं कि वो कंप्लीट है कि नहीं. ऑलराइट, और सबसे इम्पॉर्टेंट ऐसा होता है कि वो कॉन्ट्रैक्टर्स या सप्लायर्स जो कि स्ट्रक्चर्ड बिजनेस से नहीं आते, या खुद एक इंडस्ट्री नहीं है, जैसे आपका पेस्ट कंट्रोल, कोई अगर लोकल बॉडी आपने हायर कर रखी है, या आपका ट्रांसपोर्टर है, उनके साथ में आपने कम्युनिकेशन कैसे किया हुआ है वो आप चेक कर सकते हैं. ठीक है, बिजनेस के साथ में उन्होंने ऑन पेपर किया हुआ है, वर्बल किया हुआ है, ऑल दीज थिंग्स यू कैन आल्सो चेक इन दैट रिकॉर्ड. ऑलराइट, दैट इज द कम्युनिकेशन ऑफ of external and internal communication. This is an example of how a communication matrix can look like. What are the elements of communication? Weekly status update ho gaya on food safety. Kuch aise aapke daily ke points jisko follow up chahiye. Kitna aapko resources ki information, resources ka requirement hai. Kitne aapke food safety risks aap ab review karte hain. ठीक है, वो किस फॉर्मेट में किया गया है कम्युनिकेशन, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, हु इज द ओनर ऑफ दैट एक्टिविटी, मतलब उसको मतलब किसके साथ में वो कम्युनिकेशन किया जाए. ऑलराइट, देन डिस्ट्रीब्यूशन. डिस्ट्रीब्यूशन मींस कि वो जो पर्टिकुलर कम्युनिकेशन का एलिमेंट है, जो पॉइंट है, उसको उसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया जाए, किस किसके बीच में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, किस पार्टनर पर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, और अगर वो इंफॉर्मेशन का रिस्पांस नहीं आता है तो वो एस्केलेट कहाँ की जाएगी. ऑलराइट, मिस्टर संदीप यादव, यू कैन एनोटेट, बट इफ समथिंग यू वांट टू हाईलाइट और यू वांट टू आस्क, वी गिव यू परमिशन टू एनोटेट ओनली इफ इन केस यू वांट टू हाईलाइट समथिंग. So this is just an example of a communication matrix. Okay, so that's about it. If there's any question, then I think we have taken a little longer for the session because we started a little late. So the next session we'll start within 5 minutes, if that is okay with you. As of now, we can ask them any questions that you will have for the communication part. The management commitment, the responsibility of the management for internal and external communication. Any questions that you have? We have 2 minutes for questions. Samriddhi, you can ask us if there's a question. So what a company has to include in the MRM agenda. So you will be having your, I think, sir, 8th session that talks about internal audit and MRM, which has a point-wise requirement.
जब भी आपको एमआरएम कंडक्ट करना पड़ता है तो एमआरएम कंडक्ट करने की गाइडलाइन भी आईएसओ 22000 के अंदर दिया हुआ है. व्हाट आर द वेरियस 9 पॉइंट्स दैट यू मस्ट इंक्लूड इन योर एमआरएम एजेंडा, ऑलराइट, व्हिच इंक्लूड्स योर अपडेटिंग ऑफ द सिस्टम, एफएसएमएस रिक्वायरमेंट्स, कस्टमर रिक्वायरमेंट्स, एनी अपडेट्स फ्रॉम द रेगुलेटरी बॉडीज, यू नो योर क्वालिटी ऑब्जेक्टिव्स. ठीक है, where have your quality objectives reached, what are the resource lacking in your systems, all these points are previous MRM points, all these things have to be included in your MRM as an input. Okay, and then also about the output of the MRM has also to be made very clear on it. The next question that has come up is consumer and a customer. So customer is basically any person or an organization that is buying a product. Okay, now what happens is that person can be just a customer if they are not consuming the product. Okay, so it can be another business that is buying let's say a mango pulp. Okay, ek company ne pulp banaya, ek business ne use khareed liya, so agar wo aage use consume kar rahe hain, वो कंज्यूमर बन जाएंगे, कस्टमर एंड कंज्यूमर. लेकिन अगर वो कंज्यूम नहीं कर रहे हैं लेकिन उस पल्प से जूस बना के या बेवरेज बना के आगे सेल कर रहे हैं, तो वो खरीदने वाला जो खुद कंज्यूम करेगा वो कंज्यूमर बन जाएगा. ओके, सो वो पर्सन कौन होगा जो कस्टमर एंड कंज्यूमर बोथ होगा. पल्प बनाया, पल्प बना के पल्प खरीदा, ए बी सी डी देख लीजिए. ओके, सो ए ने पल्प बनाया तो ए प्रोड्यूसर हो गया, बी ने पल्प खरीदा तो बी कस्टमर हो गया. अब बी ने पल्प का बेवरेज बनाया और सी को बेचा. अब सी ने, अब सी या तो उसे कंज्यूम कर सकता है या यूटिलाइज कर सकता है, ठीक है, बट सी क्या है, सी एक ट्रेडर है. सी ने उनका सारा बेवरेज लिया और उसको अपने ब्रांड नेम के अंदर पैकेज किया और डी को बेचा. अब डी कंज्यूम कर रहा है. ओके, सो यहाँ पे ए प्रोड्यूसर था, बी और सी दोनों कस्टमर्स थे, दे वर नॉट कंज्यूमर्स. डी इज आल्सो अ कंज्यूमर, ऑफ कोर्स हु विल बाय विल बी अ कस्टमर, आल्सो बी अ कंज्यूमर. इन अ केस वेयर डी डिड नॉट कंज्यूम हिमसेल्फ और हरसेल्फ बट डिस्ट्रीब्यूटेड एज अ प्रसादम इन अ टेम्पल, then E does not become a customer but only a consumer. Clear? So customer and consumer के बीच में ये difference होता है. Harsh, anyways, we are running at short of time, so you can make use of the recorded meeting from the admin and they will help you with the recording of it. All right, we have taken internal communication in quite detail. So Vaseem, what basically we need to understand from communication matrix is, what is the element of communication? What is the method being used to communicate it down? Who is the person communicating and who is this information intended to be shared with? All right, so the person who is initiating the information, three, the mode of delivery or distribution of the information, four, then who is this information intended for? Okay, and if there is any concern in this delivery of information, where will the escalation be to? All right, this can be, so yahan pe jo person involved hai yahan pe, from and to wale, you know, coming from and then intended to, these can be the people who are part of the management. All right, and yahan pe ye decide hota hai ki wo internal communication hai external, to wo jo to hai wahan pe, it can be internally a department, externally a stakeholder. Okay, yeah, element of information can be the piece of data that you want to share. It can be
SOP for hand washing. It can be COVID-19 contingency SOP. It can be food safety hazard. Okay, it can be batch details, etc. All right, so that is about the matrix, communication matrix. Okay. Availability of resource is basically, as I told you, availability talks about the adequacy, content, and the accessibility of resources. All right. And over here, resource in communication will be your modes of delivery of communication. That could be picturization, or it could be about posters, it could be about on-job trainings by people, which is a verbal mode of communication. All right. All these things can be the resources. Availability will be, is that information adequate? आपने हैंड वॉशिंग का पोस्टर लगाना चाहा, बट वॉज दैट इंफॉर्मेशन एडिक्वेट? क्या वो दिख रहा है? क्या वो विजिबल है? आपने कोई इंस्ट्रक्शन लगाया पोस्टर पे, अब वो इंस्ट्रक्शन आपने पिलर पे लगा दिया प्रोडक्शन हॉल के अंदर, विच इज लाइक 400 मीटर्स अवे, और टाइम्स न्यू रोमन के 14 के फॉन्ट पे. अब मैं यहाँ खड़ा हूं, मुझे दिखेगा ही नहीं वो. ओके, तो दिस रिसोर्स, दिस अवेलेबिलिटी वॉज देयर, बट हाउ? इट वॉज नॉट विजिबल टू एवरीबडी, इट वॉज नॉट लेजिबल टू एक्सेसिबल नहीं था वो इंफॉर्मेशन. सो दैट इज अबाउट द कंप्लीटनेस ऑफ द रिसोर्स इन कम्युनिकेशन. ऑलराइट, सो व्हाट एवर कम्युनिकेशन पैटर्न यू आर यूजिंग, दैट हैज टू बी एक्सेसिबल, एडिक्वेट, एंड कंटेंटफुल. राइट, आप अगर हैंड वॉशिंग का लगाते हैं, सो हैंड वॉशिंग के सारे स्टेप्स होने चाहिए उसके अंदर. कोई भी स्टेप मिस हो रहा है तो द कंटेंट इज नॉट कंप्लीट. ओके, अगर आपने उसे गलत जगह लगा दिया जहां से वो ढक गया, दिख नहीं रहा है, then that is not accessible. All right? So these are the resources that can be there for internal communication, and the accessibility, adequacy, and content make them complete. Okay? This is about the resources. External communication के लिए आपने एक प्रोटी पॉलिसी बना दिया, बट आपने शेयर नहीं किया. आपने स्पेसिफिकेशन तो बना दिया, बट उसको आपने कंट्रोल नहीं किया, इन द सेंस कि वो किस ऑर्गेनाइजेशन का है, उसका रिवीजन नंबर क्या है, उसको आपने इशू कब किया था, वाज इट साइंड बाय द रिस्पांसिबल पीपल और नॉट. दैट इज नॉट अवेलेबल. दैट मींस अ रिसोर्स ऑफ एक्सटर्नल कम्युनिकेशन फॉर स्पेसिफिकेशंस ऑफ अ प्रोडक्ट आर नॉट कंप्लीट. सो दिस इज अबाउट द रिसोर्सेज फॉर कम्युनिकेशन एंड दैट कंप्लीटनेस. ऑलराइट, एनी फर्दर क्वेश्चंस? आर यू ओके विद द आंसर्स? If not satisfied, you can again ask. If all okay, can we move ahead in that case? All right. So I think it's Mr. Sandeep there, right, at the IDP. Or Mr. Sanjay, could we please go for a, all right, could we go for a 5 minute break in Saturday night session? All right, so it's 1:10. Session 2 begins at 1:15. All right. Thank you. Thank you, everybody. I will see you in the next session then. Thanks a lot.
Hello everyone, I think all of you are back from your quick break. However, we are 38 of you over here. All right. Okay, so we had our first session just talking about the communication, importance of communication, elements of communication, and of course, requirement of communication and how you disseminate the information or data within the organization and under other levels of organization in the food chain. Now we talk about one of those elements, which was talking about the policies in food safety management system. All right. Now, any question that you may have with the administration, you can directly connect with your admin here. All right. Okay. So the management responsibility as a clause talks very prominently about the food safety policy. Food safety policy, jaisa ki maine aapko pehle bhi bataya tha, ek bahut important document hota hai. This document is not only independently very significant to management commitment, but iske jo language hai, iska jo statements hai, they individually are very important for the level of implementation that you can judge for the entire system. Okay, so hum usko detail mein dekhenge, hum usko uske elements aur instrumental hone ka methodology samjhenge. What is the requirement of the food safety policy here? That it is supposed to be communicated, implemented, and maintained at all the levels of organization. Matlab, jo bhi aap food safety policy ko design karte hain, jo bhi aap food safety policy banate hain, it is supposed to be communicated at all the levels of the organization. Aisa nahi hai ki agar aapne food safety policy banaya hai aur aapne approve karwaya hai, yahi do log hain jinke beech mein wo ek significant role play karega. Ya जो आपके कस्टमर्स हैं उनके साथ शेयर करने के लिए वो इम्पोर्टेंट है, ऐसा नहीं है. फूड सेफ्टी पॉलिसी, जैसा कि हमने पिछले सेशन में देखा था, इट इज अ कम्युनिकेशन ऑफ कमिटमेंट ऑफ द मैनेजमेंट. इसीलिए वो आपकी ऑर्गेनाइजेशन की हर लेवल पर उसका उसका कम्युनिकेशन होना जरूरी है. ऑलराइट, सो दैट इज वन. Then it has to be implemented and maintained at also at levels of organization. Means ki uska jo elements hain aapki food safety policy ke, jo parts hain, all those have to be implemented, matlab execute kiye jane chahiye har level of organization pe. That means har department. Levels of organization se aap kya samjhenge? Level of organization se matlab hai ki alag alag डिपार्टमेंट्स में अलग अलग कैडर. ओके, तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स कौन से हो गए? आपके परचेज डिपार्टमेंट हो गया, रिसीविंग डिपार्टमेंट हो गया, फाइनेंस डिपार्टमेंट हो गया, फिर लॉजिस्टिक्स एंड डिस्पैच डिपार्टमेंट हो गया, क्वालिटी डिपार्टमेंट, आरएनडी डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, एचआर डिपार्टमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, ये सारे डिपार्टमेंट्स हैं. और इन सबसे ऊपर आपका टॉप मैनेजमेंट या लीडरशिप डिपार्टमेंट होता है. Okay, we can call it as a department also. In sub departments mein alag alag levels hote hain. You will have department heads, then you will have department supervisors, then you will have department managers. Theek hai, directors kaun hote hain? Jo ki instruction aur guideline pe niche ke levels pe, apne hi department mein niche ke levels pe directions provide karte hain. Theek hai, they are the decision makers. मैनेजर्स कौन होते हैं? जो उस इंस्ट्रक्शन को, दिस इज ऑल्सो पार्ट टू ऑफ द आंसर ऑफ द क्वेश्चन दैट वाज मेड इन द प्रीवियस सेशन ऑन कम्युनिकेशन मैट्रिक्स. एक क्वेश्चन किया था किसी ने, तो ये उसका पार्ट टू आप समझ सकते हैं. तो डायरेक्टर्स के नीचे आ गए मैनेजर्स. मैनेजर्स ने क्या किया? वो जो इंस्ट्रक्शन उनको डायरेक्टर्स से मिले और जो उनसे इंफॉर्मेशन आया उसको चैनलाइज करना, कि कैसे उनको अपने डाउन द लेवल पर सर्कुलेट करना है. ठीक है, अब यहाँ पर क्या बात आ जाती है? अपने नीचे
और अपने सास, ठीक है? तो एचआर डिपार्टमेंट एज अ मैनेजर है विल आल्सो बी रिस्पॉन्सिबल फॉर शेयरिंग द इंफॉर्मेशन ऑन पर्सनल हाइजीन डाउन टू द स्टाफ, ऑल्सो टू द परचेज स्टाफ एंड टू द प्रोडक्शन स्टाफ. मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ. हम जब बात करेंगे कमिटमेंट की, पर्सनल हाइजीन की, तो पर्सनल हाइजीन का एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जो फूड सेफ्टी के साथ में डायरेक्टली डील करता है और उसका लीगल रिक्वायरमेंट भी है, ठीक है? ऐसा कौन सा पॉइंट हो सकता है जो बता सकता है हमें चैट बॉक्स में? ऐसा पर्सनल हाइजीन का एक पार्ट, पर्सनल हाइजीन की का एक एलिमेंट जो कि ना सिर्फ फूड सेफ्टी के लिए डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है बट लीगल रिक्वायरमेंट भी है, स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट भी है और लीगल रिक्वायरमेंट भी है. कोई बता सकता है? हेयर, हेयर वॉशिंग हैंड्स, फूड सेफ्टी के साथ साथ. है सर? नहीं, देखिए पर्सनल हाइजीन का एलिमेंट है, डायरेक्टली फूड सेफ्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल है और स्टैट्यूटरी और लीगल. हाँ, सो चित्रंजन जी ने सही आंसर दिया है मुझे. हेल्थ एग्जामिनेशन, जितने भी आपके जो लोग काम कर रहे हैं आपकी फैक्ट्री के अंदर या आपके वेयरहाउस के अंदर या आपके होटल के अंदर, उन सब का मेडिकल एग्जामिनेशन जो कि ये सर्टिफाई करता है कि उन्हें कोई कम्युनिकेबल डिजीज नहीं है, दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लीगल रेगुलेटरी एंड सेफ्टी रिक्वायरमेंट ऑफ द स्टैंडर्ड. ओके, अब इसमें क्या होता है कि जो मेडिकल एग्जामिनेशन करेगा वो एक लेबोरेटरी होगी जो सैंपल लेंगे और फिर एक कोई डॉक्टर होंगे जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं वो सर्टिफाई करेंगे. अब उसके बाद में वैक्सीनेशंस भी होंगे, ठीक है? तो इसके लिए हु विल बी द पर्सन रिस्पॉन्सिबल? द एचआर पर्सन इज रिस्पॉन्सिबल टू गेट ऑल दिस थिंग डन. नाउ जो सबसे क्रिटिकल जिस डिपार्टमेंट का है मेडिकल एग्जामिनेशन, वो कौन सा डिपार्टमेंट है? प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, ठीक है? या वो डिपार्टमेंट जो डायरेक्टली फूड को टच कर रहा है, ठीक है? ऑपरेटर्स, इंचार्जेस, वर्कर्स, वो तो किसी भी डिपार्टमेंट में हो सकते हैं, ठीक है? तो एचआर वाले ने ये इंफॉर्मेशन कि आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होना है, वैक्सीनेशन होना है और उसकी ये रिक्वायरमेंट्स हैं, कब आना है, कब जाना है और उसकी जो रिपोर्ट्स कलेक्ट होंगी, ये सब इंफॉर्मेशन एचआर डिपार्टमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी. तो उन्होंने अपने दूसरे डिपार्टमेंट्स के मैनेजर्स को इन्फॉर्म किया. हर डिपार्टमेंट का मैनेजर अपनी अपनी लाइन में नीचे इन लोगों के साथ में कोऑर्डिनेट करेगा और एचआर मैनेजर को इंफॉर्मेशन देगा, देन ही विल कोऑर्डिनेट. आर यू ऑल एबल टू अंडरस्टैंड दिस प्रोसेस, हाउ अ मैट्रिक्स इज फॉर्म्ड? एक डिपार्टमेंट का मैनेजर हैज अरेंज दीज थिंग्स, इसने आगे फॉरवर्ड किया दूसरे मैनेजर्स को. हर मैनेजर ने अपने अपने डिपार्टमेंट में अपने अपने वर्कर्स का इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया एचआर मैनेजर को. फिर एचआर मैनेजर ने ये कैंप ऑर्गेनाइज किया एंड दे मेड श्योर कि एवरीबॉडी इज एग्जामिन एंड वैक्सीनेटेड. दिस इंफॉर्मेशन गोज टू देयर डायरेक्टर, द डायरेक्टर शेयर्स दिस इंफॉर्मेशन विद अदर डायरेक्टर्स एंड विद द टॉप मैनेजमेंट दैट मेडिकल एग्जामिनेशन फॉर द ईयर 2021 हैज बीन कंप्लीटेड. समझ में आया आप लोगों को किस तरह से मैट्रिक्स बनता है? ये वसीम आपका क्वेश्चन था, राइट? सो आई होप यू आर नाउ एबल टू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट, क्लियर? सो दिस इज हाउ द इंफॉर्मेशन हैज टू बी डिसेमिनेटेड. दिस इज आल्सो अ पार्ट ऑफ द फूड सेफ्टी पॉलिसी वेयर इट मेंशंस यू दैट द फूड सेफ्टी पॉलिसी, एक तो अपने कंप्लीटनेस होनी चाहिए वो तो है ही, द कंप्लीट फूड सेफ्टी पॉलिसी विल बी कम्युनिकेटेड
इम्प्लीमेंटेड एंड मेंटेन एट ऑल द लेवल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, सेकेंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज इट शुड बी रिव्यूड फॉर कंटिन्यूड सूटेबिलिटी. हम एक समय पे फूड सेफ्टी पॉलिसी को डिजाइन करते हैं, ठीक है, डिजाइन करते हैं, फिर उसको हम इस्टेब्लिश करते हैं कि ये हमारी फूड सेफ्टी पॉलिसी है. आई एम द सीईओ, आई एम साइनिंग इट, आई एम अप्रूविंग ऑफ दिस फूड सेफ्टी पॉलिसी ऑन 25th August 2021. ठीक है, अब 25th November 2021 के दिन हमें ये रियलाइज होता है कि देर आर सर्टेन चेंजेस रिक्वायर्ड. ठीक है, तो हम रिव्यू करेंगे, हम जब भी रिव्यू करेंगे हम फूड सेफ्टी पॉलिसी को डिस्कस करेंगे, और जब भी हम कुछ चेंज करेंगे अपने सिस्टम में एट दैट टाइम आल्सो वी विल रिव्यू आवर फूड सेफ्टी पॉलिसी. नहीं, हमारे फूड सेफ्टी पॉलिसी के एलिमेंट में तो कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है. सो द फूड सेफ्टी पॉलिसी हैज टू बी रिव्यूड फॉर कंटिन्यूड सूटेबिलिटी, राइट, देन वी विल एडिक्वेटली एड्रेस एनी कम्युनिकेशन with or in the food safety policy, and we will make sure. Now this is the most important part, is supported by measurable objectives. Clear? This part is very important. Okay, food safety policy ke jo objectives hain, ye jo जो स्टेटमेंट के जो एलिमेंट्स हैं उन सबको स्मार्ट होना जरूरी है. क्या होना जरूरी है? कैन यू रीड दिस? स्मार्ट, व्हाट डज स्मार्ट मीन हियर? एनीबडी नोज? स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रियलिस्टिक एंड टाइम बाउंड. इसका मतलब यह है कि आप अपनी जो पॉलिसी पे लिख रहे हैं, इट शुड बी अ स्मार्ट स्टेटमेंट. इट कैन नॉट बी अ वेग स्टेटमेंट लाइक वी एज ए बी सी आर कमिटेड टू प्रोवाइड यू द बेस्ट फूड. बेस्ट फूड मतलब अगर कोई स्नैक है तो उसको बेस्ट बनाने के लिए अगर मुझे 10 ग्राम का ऑयल लगता है, मैं 40 ग्राम ऑयल डाल दूं तो इट विल बी वेरी अनहेल्दी. इफ आई एम सर्विंग यू अ पिज्जा एंड आई से आई विल बी सर्विंग यू बेस्ट क्वालिटी ऑफ पिज्जा, तो जहां पे आपका आरडीए बोलता है कि यू आर अलाउड ओनली 20 मिलीग्राम ऑफ सोडियम, आई एड सो मच ऑफ चीज एंड सॉल्ट इन इट दैट यू आर फेड विद 80 ग्राम ऑफ सोडियम इन इट, यू नो, एंड मेक इट अनहेल्दी, देन दैट इज नॉट राइट. ओके, so I tell you that if I'm a logistics person, I have refrigerated vans for milk. I say that we are a company committed to fastest delivery of milk. उससे क्या मतलब हुआ? क्या आप मेरा 400 किलोमीटर का डिस्टेंस आप 4 मिनट में कंप्लीट कर सकते हो? नहीं. So it has to be a realistic approach. So what is required by the standard is that the policy should have elements which are smart. What does smart mean? It means that all your objectives, objective kya hote hain? Wo vision hota hai jo aapko achieve karna ho. Us purpose se hi aap ye activity shuru karte ho. Theek hai? So objective ka matlab yahan par kya hua? Objective is that vision that you want to achieve by implementing ISO 2000-2018 standard. आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, पर्पस क्या है, इंटेंशन क्या है, मोटिव क्या है, वो चीजें आपकी ऑब्जेक्टिव्स होती हैं. वो चीजों को आप अपने फूड सेफ्टी पॉलिसी में लिखते हैं. एंड ऑल दीज ऑब्जेक्टिव्स आर योर एलिमेंट्स. सो व्हेन यू से दैट यू विल बी प्रोवाइडिंग द बेस्ट क्वालिटी पॉसिबल या मोस्ट सूटेबल क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट, इट मीन्स आप अपने बेस्ट पॉसिबल सप्लायर्स लेंगे, आप उनसे अश्योरेंस लेंगे कि वो आपको बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड करा रहे हैं, ये आपके एलिमेंट होगा. एंड प्रोवाइडिंग द बेस्ट क्वालिटी मटेरियल, मतलब आप ये इंश्योर करेंगे कि जो आपका फिनिश प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी कस्टमर के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली हो.
आपका जो स्टोरेज है वहां पर भी आप उसकी क्वालिटी मेंटेन कर रहे हैं, प्रॉपर एसी लगा के, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी कंट्रोल करके, राइट, सनलाइट नहीं आ रही है, खुले ट्रांसपोर्टिंग वैन में नहीं बेच रहे हैं उसको आप, आपका जो पैकेट है वो टैम्पर प्रूफ है कि मतलब कहीं पर भी आप उसको रखें उसका क्वालिटी मेंटेन रहना चाहिए जब तक कि कंज्यूमर उसको ओपन करके खा ना ले, राइट। सो फ्रूटी का टेट्रा पैक है तो आप फ्रूटी तो कम, अपने प्रोडक्ट तो कम मेंटेन कर दिया, व्हाट अबाउट द स्ट्रॉ, अगर स्ट्रॉ का प्लास्टिक खराब है या स्ट्रॉ गंदी जगह रखा हुआ है तो जो भी फ्रूटी कंज्यूम करेगा द पर्सन विल ऑल्सो गेट मे और कैन गेट अ डिजीज बाय कंज्यूमिंग हैजर्ड्स फ्रॉम द स्ट्रॉ नॉट फ्रॉम द फ्रूटी। सो यू नो दिस इंटायर कमिटमेंट into the statement should have elements which are specific. Okay, when you say that we are going to provide you the best quality product, uske liye we will be training our team. So training your team to theek hai, lekin training which team? All the teams or one team, and on what content and kab? So training all your teams for the year 2021 Jan to December on five different topics on safety, hygiene and food safety. Okay, for at least 8 hours per person. This will make my objective or element as specific, measurable, achievable. So, aap saal mein 8 ghante to aap nikaal sakte ho workers ke liye. Realistic and time-bound. Okay, ye panch elements, ye panch जो फैक्टर्स हैं वो हर एलिमेंट में आपसे कवर होने चाहिए। ऑलराइट, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट एंड एज एन ऑडिटर आल्सो यू विल बी चेकिंग फॉर दीज ऑब्जेक्टिव्स दैट दे आर मेजरेबल। क्यों हम चाहते हैं कि ये मेजरेबल हो? क्योंकि हमें इनको मेजर करके इनका एनालिसिस करना है। आप ट्रेनिंग को अपना ऑब्जेक्टिव बनाते हैं दैट ऑल योर वर्क पावर ऑल योर वर्क फोर्स विल बी ट्रेन्ड, तो आपको इस ऑब्जेक्टिव को बाद में एनालाइज करना पड़ेगा। ठीक है, कैसे करेंगे हम एनालाइज? इसको हम अपने कल के सेशन 2 में देखेंगे। ऑलराइट, फिर यू से दैट माय द प्रोडक्शन एफिशिएंसी विल बी एट इट्स बेस्ट, उसमें आप क्या देखेंगे उसको भी आपको एनालाइज करना पड़ेगा। कैसे एनालाइज करेंगे? कोई आपका इक्विपमेंट है, ठीक है, उसकी कैपेसिटी है मान लीजिए 100 किलो और वो चलता है 8 घंटे एक दिन में, उसकी कैपेसिटी हो गई 100 kgs 8 आवर्स। ठीक है, तो आपका जो प्रोडक्ट निकल रहा है वो भी इतना ही होना चाहिए। ठीक है, कभी कोई इंसिडेंट आया कि आपका वो इक्विपमेंट ब्रेक डाउन में चला गया तो आपकी फैक्ट्री के प्रोडक्शन में से हर घंटे का लॉस होगा बाय अराउंड 12 kgs ऑफ लॉस। ठीक है, सो दैट लॉस यू हैव टू प्रिवेंट। ठीक है, तो आपका कोशिश क्या रहेगी कि वो इक्विपमेंट जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव है कि कभी भी ऐसा सिचुएशन आएगा तो आपका इक्विपमेंट तुरंत फास्ट रेडी हो जाए। तो आप क्या करेंगे उसको मेजर भी बनाने के लिए? You will check जब कोई equipment breakdown हुआ था या shutdown हुआ था तो वो कितना time breakdown में रहा और अगली बार आप क्या कर सकते हैं कि उसका ये breakdown time कम हो जाए। ठीक, और आपको वो जल्द ज्यादा जल्दी अवेलेबल हो जाए। ओके, दिस इज अ काइंड ऑफ अ मेजरेबल ऑब्जेक्टिव दैट आई विल रिड्यूस माई breakdown time by 1% in the year 2021. ठीक है, so this way you will design your objectives. Clear? So what have we understood over here? That the food safety policy जो हमने पहले समझा कि उसको हमें establish करना जरूरी है, execute करना जरूरी है, वो फूड सेफ्टी पॉलिसी को हम ऑर्गेनाइजेशन में हर लेवल पे कम्युनिकेट करेंगे, उसको इम्प्लीमेंट करेंगे और फिर उसको मेंटेन करेंगे। मेंटेन करते समझ गए ना आप लोग
उसको रेगुलरली अपडेट करते रहेंगे, ठीक है, इज रिव्यूड फॉर कंटिन्यूड स्टेबिलिटी, ठीक है, दैट इज व्हाट, ये वो हमेशा सूटेबल रहे मेरे ऑपरेशंस के साथ में, तो हम उसको रिव्यू करते रहेंगे, ठीक है। मेरी फूड सेफ्टी पॉलिसी क्या बोलती है कि मैं अपने कस्टमर तक, अपने कंज्यूमर तक, मैं एक मिल्क प्रोड्यूसर हूँ, ठीक है, मैं अपने कंज्यूमर तक प्रॉपर फूड प्रोडक्ट, बेस्ट क्वालिटी फूड प्रोडक्ट को अवेलेबल कराऊंगा, डिस्ट्रीब्यूट कराऊंगा, ठीक है। मैंने ये पॉलिसी बनाई 1 नवंबर 2021 को मैंने अपने जो आइसक्रीम बन रही थी मेरी, उसका मैंने रिटेल आउटलेट खोल लिया अपने फैक्ट्री के बाहर। होता है ना, सरस वगैरह में भी आपने, यहाँ पे सरस है, पराग है, माही है, इनके भी आउटलेट्स के बाहर आपको, फैक्ट्रीज के बाहर आपको आउटलेट्स मिलेंगे जहाँ पे लोग आइसक्रीम सेल करते हैं कंपनी की। तो मैंने सोचा वो भी डाल देते हैं, मैंने डाल दिया। अब मेरी जो पॉलिसी थी जहां पर मैं डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहा था, वहां पर डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब था कि जो मेरे पैक्ड कर्ड है, या जो मेरा पैक्ड मिल्क है, या जो मिल्क पाउडर है, वो मैं अपने कस्टमर को दे रहा हूँ, और मेरा कस्टमर जो है वो मेरे कंज्यूमर को दे रहा है, ठीक है, आउटलेट्स पे। अब मैंने खुद एक आउटलेट खोल लिया, तो मेरा जो डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न था वो चेंज हो गया, अब मैं खुद डिलीवर कर रहा हूँ, अब मेरे को रेडी टू ईट प्रोडक्ट का बेयर हैंड कॉन्टैक्ट भी बचाना पड़ेगा, कि मैं देखूं कि मेरा जो बंदा, जो बंदी, जो पर्सन वहां पे आइसक्रीम दे रहा है, सर्व कर रहा है, या हैंड ओवर कर रहा है कंज्यूमर को, उसके हाथ में ग्लव्स हैं, वो क्रॉस कंटामिनेशन नहीं कर रहा है ना। तो ये चीज क्या हुई, क्या मतलब हुआ इसका, कि मेरा जो प्रोसेस था, जो स्कोप था, वो चेंज हो गया यहाँ पे रिटेल आउटलेट खोलते ही। अब मेरे को अपनी पॉलिसी को रिवाइज करना पड़ेगा, अब मुझे ये देखना पड़ेगा कि अभी भी क्या मेरे सारे एलिमेंट्स काम कर रहे हैं या नहीं। अभी तक मैं इसी एग्जांपल को कंटिन्यू करता हूँ कि हम पाश्चराइज कर रहे थे, ठीक है, हम लोग, अब मेरे को टेट्रा पैक भी निकालना है, टेट्रा पैक के अंदर मुझे यूएचटी करना पड़ेगा, है ना, अल्ट्रा हाई ट्रीटमेंट देना, फ्लैश शीट ट्रीटमेंट देना पड़ेगा, उसके लिए मुझे अलग एक अलग पूरे हॉल की जरूरत है, मैंने हॉल नया बनाया, सब कुछ मुझे नया डिजाइन करना पड़ा, मुझे पूरा पीएलसी पर, कंप्यूटर सिस्टम पर डालना पड़ा, तो सी की पाइपलाइन में दूध कहाँ से कहाँ जा रहा है, क्या टेम्परेचर पर है, ये कंट्रोल चेंज हो गए। तो जहाँ पर मैं, मेरा सेमी ऑटोमेटिक था, वहाँ पे फुल्ली ऑटोमेटिक हो गया, तो मेरे कंट्रोल्स भी चेंज हो जाएंगे, मेरे ऑब्जेक्टिव चेंज हो जाएंगे, तो मुझे अपनी पूरी पूरी की पूरी फूड सेफ्टी पॉलिसी को अब दोबारा से रिव्यू करना पड़ेगा। So, I hope you all understand what I'm trying to explain you here is that my food safety policy will have to be reviewed for continual suitability. Okay? Then it should also address all the communication and the metrics and will be supported by measurable objectives. You all understand the measurable objectives now? The objectives kya the? Mera purpose tha, mera intention, mera motive tha, ISO 22000:2018 को इम्प्लीमेंट करने का, ठीक है, उस इस इम्प्लीमेंटेशन में जो एलिमेंट्स मुझे सपोर्ट करेंगे, उन एलिमेंट्स को मैं बोलता हूँ मेरे मेजरेबल ऑब्जेक्टिव्स। बाय द यूज ऑफ दीज मेजरेबल ऑब्जेक्टिव्स आई एम गोइंग टू अटेन द पर्पस ऑफ इम्प्लीमेंटिंग ISO 22000:2018, ठीक है। ये जो मेरे ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये क्या होने चाहिए, मेरे ऑब्जेक्टिव्स क्या होने चाहिए, आई वांट दिस आंसर क्विकली क्विकली फ्रॉम एवरीबॉडी, व्हाट शुड बी माय ऑब्जेक्टिव्स बी लाइक, एंड मेजरेबल इज वन पार्ट, व्हाट इज द टर्म आई कैन यूज फॉर ऑल द, यस, वेरी गुड, वेरी नाइस, वेरी नाइस। My objectives will have to be smart. And what does smart say? They have to be specific, measurable, achievable, realistic, and time-bound. Okay? इसका audit कैसे करोगे? जब भी आप जाते हो, आप देखते हो कि food safety policy जो उनकी बनी हुई है, उसका जो content है, ठीक है? That is complete and clear. And जो policy है, वो उन्होंने कहाँ कहाँ display कर रही है.
कहीं ऐसा तो नहीं कि उन्होंने फाइल में बंद कर रखी हो, दे शुड बी डिस्प्लेइंग द पॉलिसी एट इम्पॉर्टेंट लोकेशंस। ठीक है, नाउ ये जो हमारा पॉलिसी है, द टॉप मैनेजमेंट शैल डिफाइन द डॉक्यूमेंट एंड कम्युनिकेट इट्स 450 पॉलिसी, ठीक है, एंड दे हैव टू चेक दैट इज इट एप्रोप्रिएट टू द रोल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इन द फ्यूचर। ठीक है, इससे क्या मतलब हुआ समझने का, कि आपने अपना ऑब्जेक्टिव डिजाइन किया, ऑब्जेक्टिव के ऊपर आपने ये देखा कि वो स्मार्ट ऑब्जेक्टिव्स हैं, तो ये सब आप क्राइटेरिया क्या है इन चीज में, हाउ आर यू गोइंग टू डिसाइड दैट द ऑब्जेक्टिव्स दैट यू हैव पिक्ड अप और यू आर एस्टैब्लिशिंग आर एडिक्वेट एंड एप्रोप्रिएट बाय सीइंग योर रोल इन द फ्यूचर। ओके, जब आप एक प्रोड्यूसर हो तब आपका रोल क्या है, जब प्रोड्यूसर का रोल क्या है, आपको प्रॉपर गुड क्वालिटी मटेरियल परचेज करना है, उसको वेरी केयरफुली आपको हैंडल करना है, स्टोरेज करना है, ठीक है, प्रोड्यूस करना है, पैकेज करना है, वापस से स्टोर करना है और फिर डिस्ट्रीब्यूट करना है। जब आप एक ट्रांसपोर्टर होते हो तब आपका रोल क्या होता है, आपको एक बिजनेस से प्रोडक्ट्स को सेफली दूसरी बिजनेस या कंज्यूमर तक आपको प्रोडक्ट को ट्रांसपोर्ट करना होता है, और ये ध्यान देना होता है कि रास्ते में उसका कोई भी क्वालिटी या सेफ्टी एस्पेक्ट डैमेज ना हो। जब आप एक रिटेल या वेयरहाउसिंग में होते हैं तब आपका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, तो आपका रोल क्या होता है ऑर्गेनाइजेशन का, कि आपके पास में जो सप्लाइड फिनिश्ड प्रोडक्ट है उसका स्टोरेज और डिस्प्ले ऐसा हो कि उसका क्वालिटी और फूड सेफ्टी हैम्पर ना हो। जब आप एक केटरिंग ऑर्गेनाइजेशन होते हैं तब आपका रोल क्या होता है, कि आपने जो प्रोडक्ट्स बाय किए उसका जस्ट लाइक प्रोड्यूसर आपका स्टोरेज, उसका डिस्ट्रीब्यूशन, उसका प्री प्रोसेसिंग, उसका प्रोसेसिंग एंड देन उसका सर्विस, सर्विस कहाँ, रूम में, रेस्टोरेंट में या फिर टेक अवे में, ऐसा हो कि कोई भी क्वालिटी या सेफ्टी एस्पेक्ट हैम्पर ना हो। ऑलराइट, तो बेस्ड ऑन द काइंड ऑफ रोल दैट यू हैव इन द फूड चेन यू विल डिफाइन योर फूड सेफ्टी पॉलिसी, यू विल डॉक्यूमेंट इट एंड कम्युनिकेट इट अक्रॉस द ऑर्गेनाइजेशन एंड टू द एक्सटीरियर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। ओके, बिफोर एंड आफ्टर द आफ्टर योर पोजिशन इन द फ्यूचर। ओके, वॉट इज दैट यू हैव टू मेक श्योर इज दैट द फूड सेफ्टी पॉलिसी कंफर्म्स विद बोथ द स्टैचुटरी एंड द कस्टमर रिक्वायरमेंट्स। ठीक है, क्या मतलब हुआ इसका, आप सिर्फ ये नहीं बोल सकते कि आपका स्टैचुटरी रिक्वायरमेंट्स आप करोगे, आपने अगर बोलोगे कि भाई आई एम ओनली गोइंग टू प्रिपेयर समथिंग विच इज ओनली हेल्दी, नो सॉल्ट नो शुगर, अगर मार्केट में कोई ऐसे फ्रेंच फ्राइज आएंगे जो कि जिसमें सॉल्ट भी नहीं है, शुगर भी नहीं है, ऑयल भी नहीं है, कुछ नहीं है, बस एयर फ्राइड है, कोई टेस्ट ही नहीं है, तो कंज्यूमर खाएगा क्या, इवन दो इट इज हेल्दी, द कंज्यूमर विल नॉट बाय इट एंड दे विल नॉट बाय इट एंड दे विल नॉट प्रोड्यूस इट ऑल्सो वेल, प्रॉफिट से नहीं बनेंगे उनके, है ना। सो दिस दिस इज टू बी टेकन केयर दैट द प्रोडक्ट विच यू आर ट्राइंग टू सेल नॉट ओनली मीट्स द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द कंज्यूमर बट ऑल्सो एंड द कस्टमर। ओके, बोथ बोथ ऑफ देम आर इम्पॉर्टेंट, कस्टमर एंड द कंज्यूमर, रिक्वायरमेंट भी मीट हो और उनका रिक्वायरमेंट मीट होते हुए आप जितने भी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स हैं या स्टैचुटरी रिक्वायरमेंट्स हैं उनको भी आप पूरा कर रहे हैं। राइट, इसको हम ऐसा सोच सकते हैं कि एक बाउंड्री में रहते हुए आप कस्टमर रिक्वायरमेंट्स को यू मीटिंग द कंज्यूमर रिक्वायरमेंट्स। ऑलराइट, व्हाट आर द कम्युनिकेशन टूल्स दैट यू कैन बेसिकली यूज इन दिस, दैट इज But before that, I hope you all understand what exactly will be the management responsibility in terms of food safety policy. Okay?
It will be to define the document, to define the policy, document the policy and communicate its requirements. ठीक है, communicate कहाँ करना है हमको, हमारी organization के अंदर और organization के plus one and minus one situations on the food chain, हमारे suppliers और हमारे customers. ठीक है, and while you are defining the food safety policy, you have to make sure कि customer requirements को आपको fulfill करना है, उनकी सारी सेफ्टी और क्वालिटी एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखना है प्रोडक्ट या सर्विस बनाते हुए, किस बाउंड्री में रखते हुए, आपके स्टैट्यूटरी एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स की बाउंड्री में रहें. ठीक है, इनको आप इस तरह से कम्युनिकेट कर सकते हैं, यू कैन हैव मीटिंग्स. ठीक है, यू कैन हैव मीटिंग्स विद योर सप्लायर्स, यू कैन हैव मीटिंग्स विद योर सर्विस प्रोवाइडर्स. ठीक है, सर्विस प्रोवाइडर्स कौन कौन से होते हैं आपके, हमने क्या बात की थी, आपका सप्लायर, आपका कस्टमर या कंज्यूमर, हमने डिफरेंस देखा कस्टमर कंज्यूमर के बीच में. ठीक है, वैसे ही आपके सर्विस प्रोवाइडर्स कौन कौन होते हैं, जो भी आपको टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करें, टेक्नोलॉजी मतलब इंफॉर्मेशन, डेटा, सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन, इक्विपमेंट एंड एनी कमीशनिंग ऑफ द इक्विपमेंट. ठीक है, द एक्टिविटी सर्विस प्रोवाइडर्स आर योर पेस्ट कंट्रोल ऑपरेटर्स. ठीक है, योर ट्रेनर्स, एक्सटर्नल ट्रेनर्स, योर एक्सटर्नल मशीन सर्विस प्रोवाइडर्स. ठीक है, दीज आर द पीपल हु आर, और केमिकल प्रोवाइडर्स. ठीक है, क्लीनिंग केमिकल हो गए, ड्रेनिंग केमिकल्स हो गए, इक्विपमेंट मेंटेनेंस केमिकल्स हो गए, लुब्रिकेंट्स, ग्रीस एक्सेट्रा हो गया. So, ये सब प्रोवाइड करवाने वाले. ठीक है, सो देयर आर सप्लायर्स, देयर आर सर्विस प्रोवाइडर्स, और हमें इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए वी विल बी डिजाइनिंग एंड डिफाइनिंग योर पॉलिसी. नाउ इस पॉलिसी को कम्युनिकेट करने के टूल्स हम डिस्कस करें, तो वन इज मीटिंग्स. ऑलराइट, मीटिंग्स विद योर स्टेक होल्डर्स, रिक्रूटमेंट पैक्स, दैट इज व्हेन यू आर रिक्रूटिंग अ पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर अ पर्टिकुलर एक्टिविटी, you are making sure that time he, the person is coming with an information on the requirement of the particular activity. ठीक है, उसके through आप अपनी requirements आप post करते हो. आप लोगों ने देखा होगा जो भी आपके job requirements आते हैं या जो job postings आती हैं paper में, portal पे, internet पे, सब जगह, उसके अंदर पूरा एक job description होता है कि you will be responsible for this, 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 this. So what is that also? That is also an external communication of the company that they are committed to food safety. नहीं, correct, right? कि वो they are committed to food safety, वो आपको अपने job portal से नहीं बताते. If you are going to come to my company as a quality manager, you will be responsible to manage food safety first. You should know about BRC food safety standard. You should know about ISO 20000. You should be FASTag certified. ये सब मैं अगर अपने requirement में डालता हूँ job की, तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मेरे यहाँ के systems इतने strong हैं, मैंने food safety को इतना importance दिया है कि आप अगर आते हो तो आपको इन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा. Alright, so you're communicating your commitment to recruitment packs, then induction packs, then whenever you join in a company, you are induced, inducted, okay? Company processes के साथ में आपको introduce किया जाता है कि ये मेरी food safety policy है, ये मेरी quality policy है, ये आपका job profile है, आपको ये करना है और ये नहीं करना है. So during that also you are told, you are communicated internally as the food safety elements of that organization. So before that also you were given an external communication, now you're given an internal communication. Supplier evaluation, इसमें क्या होता है, जितने भी आपके suppliers होते हैं, service providers होते हैं, आप उनको regularly evaluate करते हैं. How efficient are they and how much they are adhering to your requirements. कितना वो आपके requirements को पूरा करते हैं, उसको आप evaluate करते हो periodically, 6 महीने में, 4 महीने में, 1 साल में. उससे भी आप इंटरनली एंड एक्सटर्नली कम्युनिकेट करते हैं स्टेक होल्डर्स के साथ में. इंटरनली क्या कम्युनिकेट करते हैं,
quality impression departments give them the feedback, the purchase department. ये आपने इस परचेज इस सप्लायर से आपने ये मटेरियल लिया, उसका फीडबैक ये था, दैट वाज गुड, बट उसका स्टोरेज कैपेसिटी, उसका स्टोरेज क्वालिटी और अच्छा होना चाहिए, उसका फ्लो और अच्छा होना चाहिए, यू नो. सो दीज आर द इनपुट्स दैट आर यू आर गेटिंग एज अ परचेज डिपार्टमेंट एज अ मैटर ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन. ऑलराइट, एंड व्हेन यू शेयर दिस विद योर सप्लायर, you are doing an external communication. Okay, so the supplier evaluations will help you in doing this. Supplier ke sath mein aap contract karte hain saal ka, 2 saal ka, 3 saal ka, uske andar bhi aap apna internal and external communication karte hue food safety policy discuss karte hain. You will have to follow the food safety policy of the company. Theek hai, yahan par bhi aapne communication kiya. Then you talk about notice boards on the site. जो आपके नोटिस बोर्ड्स बनते हैं उस पर भी आप अपनी फूड सेफ्टी पॉलिसी को डिस्प्ले करते हैं. ठीक है, देन आपका जो वेबसाइट्स हैं, आपका जो मार्केटिंग मटेरियल होता है, प्रमोशनल मटेरियल होता है, उसके अंदर में भी आप अपनी फूड सेफ्टी पॉलिसी को आप शेयर कर सकते हैं, करते हैं, है ना. एंड देन इन योर एनुअल स्टाफ अप्रेजल्स, जहाँ पर आपके जो स्टाफ का जो इंसेंटिवाइजेशन होता है, रिकग्निशन होता है, उसके अंदर में भी आप अपना कम्युनिकेशन टूल को यूज, मतलब इसको एज अ कम्युनिकेशन टूल यूज कर सकते हैं. एंड यू कैन प्रूव दैट यू आर कमिटिंग टू फूड सेफ्टी बाय यूजिंग दिस एज अ क्राइटेरिया. अगर आप क्वालिटी डिपार्टमेंट में हैं और आपके आपका जो KRA होता है, KRA इज योर मेजर रिस्पॉन्सिबल एरिया इन द बिजनेस. अगर हम सिर्फ क्वालिटी की बात करेंगे, हम फूड सेफ्टी की बात नहीं करेंगे, या अगर हम सिर्फ अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट प्रोड्यूस्ड, अगर मैं सिर्फ यही अब एक ही रिस्पॉन्सिबल एरिया अपनी ऑर्गेनाइजेशन में रखूं कि अगर मुझे एक दिन में 1110 किलो राइस फ्लेक्स निकालने हैं, प्रोड्यूस करने हैं, अगर मैं सबका इंसेंटिव ऐसे ही बनाऊं कि अगर 1110 किलो राइस फ्लेक्स निकले तो ही आपको 10% बोनस मिलेगा, चाहे वो प्रोडक्शन हो या क्वालिटी हो या डिस्पैच हो, तो यहाँ पर मैं क्या निगलेक्ट कर रहा हूँ? मैं निगलेक्ट कर रहा हूँ कि क्या मेरे 1110 किलो राइस फ्लेक्स की क्वालिटी और फूड सेफ्टी भी सेफ है कि नहीं, इज दैट एक्सेप्टेबल और नॉट. तो मेरे KRA के अंदर की रिस्पॉन्सिबल एरियाज के अंदर मुझे फूड सेफ्टी को इंक्लूड करना पड़ेगा. दैट विल प्रूव दैट आई एम कमिटेड टू फूड सेफ्टी बिकॉज आई हैव मेड दिस अ रिस्पॉन्सिबल एरिया फॉर ईच एंड एवरी डिपार्टमेंट. क्वालिटी डिपार्टमेंट के ऊपर में भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, प्रोडक्शन पर भी है, HR पर भी है, सब के ऊपर मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी डालती हूँ कि आपका जो KRA है उसका 20% ये है कि कोई भी क्वालिटी या सेफ्टी ब्रीच नहीं होना चाहिए. ठीक है, इससे क्या होगा, एवरीबडी विल बी कमिटेड, कोई भी अपने काम में ढील नहीं करेगा, एवरीबडी विल इंश्योर दैट फूड सेफ्टी इज गिवन प्रायोरिटी. ओके, इससे क्या होगा, कभी कोई प्रोडक्ट क्वालिटी में फेलियर आ रहा है या कोई प्रोसेस पैरामीटर में फेलियर आ रहा है, वो उसको इग्नोर नहीं करेंगे. वो इग्नोर कब कर सकते हैं, जब क्राइटेरिया फूड सेफ्टी का ना हो, सिर्फ क्वांटिटी का हो. चलो रहने दो, हो जाएगा, अपन को वॉल्यूम पूरा करना है, 1110 किलो बनाना है. ये वो तब नहीं करेंगे जब उनके KRA के अंदर क्वालिटी आ जाए. क्लियर, आई होप दिस पार्ट इज क्लियर टू. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एनुअल स्टाफ अप्रेजल्स. ठीक है, मेनी बिग कंपनीज नाउ आर इंक्लूडिंग food safety as a KRA for bonuses and incentives of employees. All right. And how are you going to check this in your audit? You are. पिछले हमने पिछले उसमें क्या देखा था कि आपने पॉलिसी कहाँ लगी है, कहाँ डिस्प्लेड है, properly दिख पा रही है कि नहीं, ये चेक किया था. इस सब क्लास के लिए आप पॉलिसी
पढ़ेंगे, आप पॉलिसी के एलिमेंट्स को देखेंगे और आप पॉलिसी के एलिमेंट्स को समझने की कोशिश करेंगे इन सिंक्रोनाइजेशन विद योर विजिट एंड इंटरैक्टिंग विद पीपल. ठीक है, आप कहीं बॉटलिंग हॉल में गए, आपने देखा कि वहां पे जो सुपरवाइजर खड़ा है उसे कुछ खास फर्क ही नहीं पड़ रहा, बॉटल्स आ रही हैं, भरे हैं, जो साइटर्स बैठे हुए हैं लाइन पे बॉटल को चेक कर रहे हैं, जा रही हैं बॉटल्स, निकल रही हैं, कुछ ध्यान नहीं दे रहे हैं. तो मेरा माइंड कहाँ स्ट्राइक करना चाहिए कि मैनेजमेंट कमिटमेंट फेल हो रहा है यहाँ. तो मेरे लिए ये देखना जरूरी है कि जो यहाँ पे इंचार्ज खड़ा है क्या इसको फूड सेफ्टी के लिए अकाउंटेबल बनाया गया भी है कि नहीं, या इसका काम सिर्फ ये देखने का है कि अगर मेरी 20 बोतलें निकल रही हैं आधे घंटे के अंदर, बस मेरी 20 बोतलें निकलनी चाहिए, उसके अंदर बैच नंबर प्रॉपर होना चाहिए और वो जो बॉटल है वो क्लियर होनी चाहिए, या उसके अंदर कोई कंटामिनेशन है कि नहीं, उसके अंदर फिलिंग प्रॉपर हुआ है कि नहीं, बॉटल डैमेज तो है तो नहीं है, लेबल प्रॉपर चिपका है कि नहीं चिपका है, ये सब चीजें प्रॉपरली आ रही हैं कि नहीं. Clear? So this has to be a symphony between your site visit and the food safety policy content. All right. Then, as we had already seen, the requirement of the food safety policy was the top management shall establish, implement and maintain a food safety policy that is appropriate to the purpose and context of the organization. ये part हमने समझ लिया, this is being followed. ठीक है, इसे कैसे आपको implement करना है वो भी आपने देख लिया, इसे आपको कैसे check करना है वो भी आपने देख लिया. All right, then provides a framework for setting and reviewing the objectives. ये भी आपने देख लिया कि कैसे आप अपनी food safety policy के जो elements हैं उसका आप smart objectives बना सकते हैं. आपने ये भी देखा, डिस्कस किया कि जो भी आपकी मैनेजमेंट रिव्यू मीटिंग होगी उसके अंदर आप फूड सेफ्टी पॉलिसी के एलिमेंट्स को डिस्कस करेंगे, रिव्यू करेंगे, है ना, और जहां भी कोई चेंज हुआ, मॉडिफिकेशन हुआ सिस्टम में, उसको आप इंक्लूड करने की कोशिश करेंगे. ठीक है, एज एन आउटपुट ऑफ द मैनेजमेंट रिव्यू मीटिंग, क्लियर, एंड देन इंक्लूड द कमिटमेंट इंक्लूडिंग स्टैट्यूटरी एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स एंड म्यूचुअली एग्रीड कस्टमर रिक्वायरमेंट्स. ये भी हमने समझा, जो थर्ड एलिमेंट है पॉलिसी का, इसको भी हमने समझ लिया अच्छे से कि जो भी हमारा कस्टमर रिक्वायरमेंट है उसको हम अपने स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट्स के दायरे में रख के बेस्ट क्वालिटी, बेस्ट मोस्ट सेफ प्रोडक्ट को प्रोड्यूस और डिलीवर करने का कमिटमेंट रखेंगे. ठीक है, और ये कमिटमेंट ना ही केवल टॉप लीडरशिप का होगा, बट ये कमिटमेंट हमको हर डिपार्टमेंट से मिलेगा, और इसको डिपार्टमेंटली एस्टैब्लिश करने के लिए हमें हमारे की रोल्स एंड रिस्पांसिबिलिटी एरिया के अंदर इंक्लूड करना पड़ेगा और उसको इंसेंटिवाइज करना. ठीक है, आई होप ऑल दिस रिक्वायरमेंट्स आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू. इसको आप ऑडिट कैसे करोगे, जैसे कि हमने पहले भी देखा, कंटेंट ऑफ द पॉलिसी विल बी जज्ड. ठीक है, और कंटेंट, पॉलिसी कंटेंट को आप कैसे अलाइन करोगे यहाँ पे, जो उन्होंने ऑब्जेक्टिव बनाए हैं. तो ये भी आप आगे अपने सेशन 5-6 में देखने के कैसे हमारे ऑब्जेक्टिव्स डिजाइन किए जाते हैं, डिपार्टमेंटल ऑब्जेक्टिव्स बनते हैं, और कैसे हमारी पॉलिसी उन ऑब्जेक्टिव्स को इम्बाइब करती है. ठीक है, इन ऑब्जेक्टिव्स का मॉनिटरिंग होता है, वो MRM के अंदर डिस्कस किया जाता है. ऑलराइट, आप ये देखेंगे कि इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, क्या वो स्मार्ट है कि नहीं, और क्या पॉलिसी के सारे एलिमेंट्स, सारे ऑब्जेक्टिव्स के अंदर इंक्लूड किए गए हैं कि नहीं किए गए. ऑलराइट, नाउ वी सी व्हाट इज अ जनरल टेम्पलेट ऑफ अ फूड सेफ्टी पॉलिसी स्टेटमेंट. यू कैन राइट स्टेटमेंट्स लाइक दिस, इज समथिंग फ्रॉम आफ्रिकन एरियाज. यू दिस एन एग्जांपल वेयर एक्स वाई जेड इज कमिटेड टू ऑफर फाइन safe food ingredients and new ingredient technology across the whole food sector to all the countries in sub-Saharan Africa from our international network of expertise and from our business enterprises. In the pursuit of this commitment, we shall all these points.
ठीक है, ये सारे पॉइंट्स क्या हैं, दीज आर द एलिमेंट्स ऑफ द फूड सेफ्टी पॉलिसी, ठीक है। और जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स बनेंगे वो इसमें से ही निकाल के बनेंगे, द ऑब्जेक्टिव्स विल बी स्मार्ट, स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रियलिस्टिक एंड टाइम बाउंड, ऑलराइट। और फिर उन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे हर डिपार्टमेंट के हर वर्कर को अलग अलग लेवल पे दिया जाए, ऑलराइट। And this policy will be signed by the general manager and dated for this company. Okay, I'll now show you a few examples here. This is one policy from an importer. This policy is from a manufacturer. All the companies. Sabka elements kya bolenge? It is a control document. It talks about the company, talks about committing, ठीक है? They are all, if you see, they are all talking about commitment. Cargill is committed, JP Tropical Foods and Division is a leading manufacturer company. We are committed. If you see here, our IDMC Limited, we are committed. So the all these are starting with the statement of committing to food safety policy, which was your session one point also, management commitment. Then it is a controlled document with an approving. Okay, so यहाँ पे आपको सब जगह issue dates मिलेंगी और आपको signed authority मिलेगा. यहाँ पर देखिए signed by the CEO, यहाँ पे general manager, यहाँ पे vice president, ठीक है? यहाँ पे managing director, they will all have the dates of signing them. Okay, here issuing date over here, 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 everywhere. And in the elements you will find that they have these use appropriate technology and follow good manufacturing practices. Okay, if you come down to tropical foods also, you will find talking about establishing, meeting and reviewing our quality and food safety objectives to ensure that they continue to reflect our company's vision and direction. Okay, all these are talking about your elements of food safety objectives. ठीक है, दिस इज हाउ यू डिजाइन अ फूड सेफ्टी पॉलिसी, क्लियर? ऑल राइट, सो बेस्ड ऑन दिस सेशन ऑफ अंडरस्टैंडिंग योर फूड सेफ्टी पॉलिसी, दैट फर्स्टली दिस हैज टू बी कम्युनिकेटेड, इंप्लीमेंटेड एंड मेंटेन एट ऑल द लेवल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इट हैज टू बी रिव्यूड फॉर कंटिन्यूड स्टेबिलिटी, एडिक्वेटली एड्रेसिंग द कम्युनिकेशन that it may have with the plus one minus one of the food chain, and it is supported by measurable objectives. Okay, and this content of the food safety policy should be appropriate to the role of this organization in the food chain. Okay, whoever you are, manufacturer, producer, retail, distributor, transporter, or the caterer. Okay, and you have to fulfill the requirements of the consumer, being in the boundary of the statutory and regulatory requirements, and then fulfilling all the communication tools possible. Okay, this is the requirement of the standard of food safety policy, clear? And then we showed you some examples of a food safety policy. All right, so any questions, anybody, in this part of the session? Any questions? Any doubts? Any further information that you are looking for? Anything that you did not understand or you wanted to add? All right. So, Vaseem, could you please unmute yourself and explain your question a little more so I can give you an answer.
would like to know whether the food safety policy shall include the quality manual and operating manual? No, not necessarily. Because when you are committing to safety and quality for the consumer, the presence or existence of a manual may not play much role. And with the revision of the standard to 2018 version, in fact, operating manual hum log use karte hain basically for any processes, okay? And quality manual basically hum log use karte hain for all the standard clause requirements of whichever international standard. So jab ye high level structure mein move kiya 2018 version ke saath mein, so the kind of documentation that you are maintaining for manual making has not been made compulsory at all. See, any which ways, it is not a part of food safety policy. But also when you look at the commitment towards your objectives, then it is not taken as an objective to have a quality manual. So if you have a quality manual and it is updated or not updated, or an operational manual, it may not be a part of your food safety policy. So part one of your question is no. Second part is that with this new revision, as I told you, it is no longer mandatory also to have a quality manual. Okay. And practically talking, Vaseem, and now we, for any food safety establishment of a standard in any businesses, you majorly have a food safety manual. All right. And quality manuals are there for quality management systems, or it is there for a product quality manual or a laboratory quality manual. For an international standard like ISO, you keep a main ISO 22000-2018 food safety manual. And the manual talks about all the clauses and the subclauses, how you have implemented them in your facility. All right. इसमें क्या होता है वसीम कि एवरी कंपनी हैज अ ओन वे ऑफ डूइंग इट. सम ऑफ देम प्रिपेयर अ सेपरेट मैनुअल क्लॉज वाइज, सम ऑफ देम प्रिपेयर डिपार्टमेंटल मैनुअल्स एंड ओनली इंक्लूड देयर रिस्पेक्टिव क्लॉजेस. सो इट इज ऑलवेज यू नो इट डिपेंड्स ऑन द कंपनी. सो वी कैन नॉट मेक इट एज अ मैंडेट और अ डिक्टाट टू इंक्लूड द मैनुअल्स इन द फूड सेफ्टी पॉलिसी. ऑल राइट, okay now Vaseem, are you able to understand this? Okay. Yes, sir. So all right, any other question or clarification? Thank you, sir, for nice presentation. Now we end the session. All right. Thank you, Sumit sir, for your for this night. Thank you. Thank you. I hope the delivery was fine and everybody was able to understand. Yes, sir. And yes, have been able to answer questions. Do you want to ask some more questions?
otherwise it might be perfect. Today. I think there is no question from participant side for joining, sir. And next lecture will be tomorrow. So please join on time. Participant, thank you, sir. Thank you so much, thank sir. Thank you. Thank you so much.